लेट्स गो अहेड वी आर एक काम करते हैं लेट अस स्पीक वन सेंटेंस विच वी हैव नॉट स्पोकन सिंस अ लॉन्ग टाइम डू यू इवन नो व्हाट सेंटेंस हाँ तो बोलो ना इनकम टैक्स इज पेबल बट वी कांट कैलकुलेट टैक्स बिकॉज वी आर स्टिल नॉट डन विद कैलकुलेशन ऑफ इनकम अभी इनकम इज गोइंग ऑन हाँ एवरी पर्सन डन असेसमेंट ईयर डन प्रीवियस ईयर डन बट NTTI इज गोइंग ऑन NTTI विल रिक्वायर अस टू लर्न अ टोटल ऑफ 9 चैप्टर्स फर्स्ट इनकम नॉट टैक्सेबल एग्जेम्प्ट इनकम खत्म देन इनकम्स टैक्सेबल टैक्सेबल के अंदर हाउस प्रॉपर्टी वी टुक फर्स्ट दो इट इज द सेकेंड हैंड सैलरी डन एंड टू बिगेस्ट हेड्स ऑफ इनकम द टू मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड द बिगेस्ट चैप्टर्स ऑफ योर पोर्शन पीजीबीपी एंड कैपिटल गेन्स आर ऑल्सो ओवर कोइंसिडेंटली वी कंप्लीटेड क्लबिंग बिफोर दैट तो अभी भी टैक्सेबल इनकम को कंप्लीट करने के लिए वी आर लेफ्ट विद 3 चैप्टर्स आफ्टर 3 चैप्टर्स व्हाट विल बी डन सिलेबस नहीं ब्रो NTTI कौन सा 3 एक तो 1 हेड इज लेफ्ट देन सेट ऑफ एंड दैट विल गिव अस GTI बट टैक्स इज पेबल ऑन NTTI देन वी विल गो टू डिडक्शंस फिर वी गो टू अवर 12th चैप्टर दैट इज टैक्स कैलकुलेशन एंड देन द अदर चैप्टर यू विल नॉट इवन रियलाइज कब स्टार्ट कब खत्म समर लाइक अभी भी सर वैसा ही हो रहा है When start, when khatam, bas, we are coming, going, chal raha hai. God alone knows what is happening and God alone knows what is going to happen. Time will not wait for you. You have to be prepared. I strongly believe. Yeah. The things that matter. Okay. Suno. How many have not done the questions that I told you to do in writing? Not done, puch raha hu. Done, all of them. Chal, if you have any doubt after class, you'll wait. Wo break ke time mein se katega, mere class ke time mein se nahi katega. Wohi to bol raha hu, break ke time mein se katunga, class ke time mein se. For now, we will go to the next chapter, the last head of income under income tax. With this, even if Our NTTI is not over. मैं तो क्या बोलता हूं बिफोर सेट ऑफ एंड क्लबिंग तो GTI is also not over. ठीक है क्लबिंग इज डन लेकिन स्टिल इट इज द लास्ट हेड ऑफ इनकम इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वेरी फेमसली नोन एज IFOS जैसे पीजीबीपी था ना IFOS चार्जिंग सेक्शन ऑफ दिस इनकम सेक्शन 56 ऑफ इनकम टैक्स लॉ सेज यू हैव टू पे टैक्स ऑन योर अदर इनकम ऑल्सो 56. Total 5 heads hai. First section, you have to tell me the charging section also. 15, that is salary. Second, 22, that is house property. Third, 28 is PGBP. Fourth, 45 is capital gains. Finally, we have section 56, IFOS. Honestly speaking, IFOS is no computation. Salary was basic, DA, allowances, perquisites, gross salary deductions under section 16, net salary. House property was GAV, municipal taxes, NAV, standard deduction, interest deduction, house property. PGBP was net profit, add two things, less two things, PGBP. Capital gains was GSC, transfer expense, NSC, KAUA, KAUI, capital gains. But IFOS mein there is no pro forma, no format. IFOS bolta hai, kya bolta hai, I'll tell you. Section 56 ka subsection. To help with subsection, focus on the charging section. Supposingly you have income. A gadeda, income tax lagane ke liye there has to be income. You can't say you have expense or this is not expense tax or loss tax. You need to have income. And that income is, English dekh rahe hain, English, not exempt. Matlab? Haan. Not exempt matlab taxable hai na. Matlab it is not covered in which chapter? Exempt income. Haan, wohi, third chapter. Chalega. Plus, cumulative hai na, samajh mein aata? Plus. And this income is not covered under section 15. Bole to? 15? Salary. 22 matlab? 28 and 45. That's IFOS. Khatam, tata, bye bye kaya. Not anywhere else to here. Matlab, if no one is ready to welcome you, the remaining four heads, suno dhyan se, not even exempt income is ready to welcome you. Because if exempt income would have welcomed you, then also you will not come here. Exempt income has not welcomed. Matlab NTTI mein you will come. But the other four heads are not ready to take you. Income tax bolta chalo orphanage khol.
When no one keeps you, they will keep you. ये income from other sources. ये आश्रम खोला है income tax वाले. That's income from other sources. When no one will keep you, they will keep you. तो मतलब IFOS अपने आप में is powerless. You just check, दूसरे किधर भी नहीं है तो it will come. To give you some examples. Supposingly you earn bank interest. Think about it. Is it income? Yes. Did we learn any exemption on your bank interest? No. Is it salary? No. House property? No. PGBP? No. Bank interest cannot be your business. What is my business? I keep money in bank account. No. It's not transfer of capital asset. It will come here. Think about it. If you have received interest on income tax refund, is it salary? No. तो is it taxable first of all? Exempt income में था? नहीं. Exempt income में नहीं था मतलब it is taxable. Is it salary, house property, PGBP, capital gains? No. नहीं. तो it is other sources. आप समझा क्या? Tidding, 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 tidding. क्या? Is it salary? No. एक तो it is taxable, ठीक है? Exempt तो नहीं. Is it salary? No. But it is house property. Rent है ना? Rent है ना? तो house property हुआ ना? Assessee has to be the. And if you are not the owner, then it is not house property. That day I told you, where it will go, don't bother. It won't go under house property. वो ज़्यादा important. समझा क्या? समझा? तो subletting will come here. मित्रो, मित्रो. हाँ, these are examples, examples. Section 56 में वो incomes आएगा which have not been covered anywhere else. If they are not covered anywhere else, तो they will come here. But honestly speaking, section 56 का subsection 1 has not done any real great or major value addition in our life. उसके लिए तो you have to learn other chapters. Other chapters हो गया तो automatically this is over. The real value addition will come in section 56. का सबसेक्शन 2 विच हैज गिवन अस अ लिस्ट ऑफ इनकम्स दैट आर गोइंग टू बी स्पेसिफिकली ट्रीटेड एंड टैक्सेबल एज इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस. मतलब फॉर दीज इनकम्स व्हाट डिड यू डू? इफ दिस इज नॉट गोइंग योर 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 तो इट विल कम योर. फॉर दीज इनकम्स यू विल नॉट चेक. चेक नहीं, डायरेक्टली ब्रिंग इट किधर ब्रो? IFOS. Incomes which are specifically covered and taxable under income from other sources. Let us see what are those incomes which will always come. Ek to by the way, one thing is clear. Subsection 1 or subsection 2, you don't have to bother. They will all come in IFOS. Okay, so don't bother about subsection, to be very honest. Chaliye dekhte. What are incomes that will specifically come under IFOS? Sabse main, sabse popular gift. And think about it. This gift will be excluding employer obviously, because if your employer is giving you a gift, then it becomes a perquisite taxable under salary. But other than employer, it can't go under salary. Okay. Now, of course, normally what do we do? Not going anywhere else, so it will come in. Why for an income like this, we can't do that? Use your brain. Use your brain. Gift is not exempt. It is not employer, so it can't go in salary. It is not house property. It is not transfer of a capital asset. And you can't say, what is your business? I take gift from people, then I don't give it back. Yeah, gift lena hi mera business hai. It can't be your business also. And therefore, there are some incomes for which you don't need to check anything else. They will come. Gift will be taxable under income from other sources. Okay. This chapter, whatever, 5, 6, 7 hours, whatever it has to take, it will take. Divide that time into half. 6 ka half 3. So half time for gift, half time for the rest of the chapter. If I start discussing gift right now, so today's lecture will get over. And we may not be able to do point B also. I will do the other way around. I will finish everything. Full chapter income from other sources khatam. Only one thing left to be discussed in detail. Gift. So we will complete 56 2 ka list, finish this. There are a couple of other sections. Section 57 mein ek deduction diya.
वीकेंड डिडक्शन इन सैलरी, स्टैंडर्ड डिडक्शन एंटरटेनमेंट अलाउंस, हाउस प्रॉपर्टी स्टैंडर्ड डिडक्शन इंटरेस्ट, पीजीबीपी तो पूरा चैप्टर ओनली डिडक्शन डिडक्शन, कैपिटल गेन में कौवा कौवी, ट्रांसफर एक्सपेंस, लाइकवाइज देर आर सम डिडक्शंस एंड देर आर सम डिसअलाउंसेस आल्सो। कुछ समझा क्या? डिसअलाउंसेस आर आल्सो देयर, तो वी विल फिनिश दैट आल्सो। ओनली थिंग दैट वी विल लीव इज गिफ्ट, वंस एवरीथिंग एल्स इज ओवर वी विल कंप्लीट एंड फिनिश गिफ्ट। बट वन थिंग वी नाउ नो अबाउट गिफ्ट, दैट गिफ्ट विल बी टैक्सेबल अंडर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। रॉयल्टी, व्हाट डू यू नो अबाउट द टर्म रॉयल्टी एक्सेप्ट द फैक्ट दैट इट वाज अ नाइट क्लब इन बांद्रा व्हिच इज नाउ शट डाउन, ओन्ड बाय सलमान खान बाय द वे। नहीं था, यू डिडंट नो, उसकी जगह पे ड्रॉप खुला है। नहीं, ट्रिस्ट, दैट्स नॉट इन बांद्रा, दैट्स इन लोअर पॉइंट फीनिक्स में। बट ये एनीवेज वो रॉयल्टी है भी नहीं, ओके, मिडल ऑफ द वीक यू कांट गेट एक्साइटेड, उसके लिए ऑल्सो यू हैव टू वेट फॉर अ वीकेंड। और सीए स्टूडेंट के लाइफ में वीकेंड बहुत कम ही वीकेंड जैसा वीकेंड होता है। वीकेंड इज लाइक वीकडे, वीकडे इज लाइक LHS इक्वल टू RHS, सीए स्टूडेंट का लाइफ आफ्टर। हाँ, बट यू कैन गिफ्ट अ वीकेंड टू योर सेल्फ, कैसे? समर लाइक के क्या हमारी मर्जी, उस दिन लेक्चर बंक कर लो तो वी हैव गिफ्ट। नहीं, ऐसे नहीं। अट अपियर फॉर योर एग्जाम, आफ्टर एग्जाम, बिफोर रिजल्ट तो है, एंड इफ यू क्लियर एंड अदर्स डोंट तो दे सिट एंड स्टडी, बट योर वीकेंड्स आर देयर। देयर हैव बीन सीए स्टूडेंट्स हु हैव नॉट सेलिब्रेटेड दिवाली फॉर 10 years, क्योंकि एवरी नवंबर दे हैव एग्जाम। 6-7 बार में इंटर क्लियर हुआ और 7-8 बार में फाइनल क्लियर हुआ, तो 6-7 and 7-8 टुगेदर एवरी नवंबर एग्जाम है ही है। इंटर का वन ग्रुप क्लियर, बट सेकंड ग्रुप इज गोइंग ऑन एंड ऑन एंड ऑन, पैरेलली आर्टिकलशिप इज गोइंग ऑन, बाय द टाइम दैट ग्रुप गॉट क्लियर तब तक फाइनल का अटेम्प्ट आ गया, मस्त उसमें भी आराम आराम से, आराम आराम से चल रहा है, 8-9 साल निकाल दिया करते करते, एंड नेवर सेलिब्रेटेड दिवाली, क्लियर्ड इन May 22, और आके बोला कि 10 साल बाद ऐसा फील आ रहा है कि देयर इज एक्चुअली समथिंग कॉल्ड दिवाली। नॉनसेंस है, एक बार अच्छे से पढ़ के गिव दी एग्जाम नो, हाँ तो यू गिफ्ट योर सेल्फ। वैसे भी ये वो रॉयल्टी नहीं। What do you know about the term royalty in general? Not that royalty. What is royalty? It is a small payment made to... Small नहीं, big भी हो सकता है. It is a payment made, आगे बोल. A person whose idea or idea. Invention we are using. For our own purpose. Idea or invention. ये मैंने बोला होगा. हाँ, इसके लिए तो आया नहीं पर वेन एवर यू यूज इनटेंजिबल एसेट, आइडिया, इन्वेंशन, अगेन एग्जाम्पल, इनटेंजिबल एसेट या इवन मोर अप्रोप्रिएट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी IPR बिलोंगिंग टू अदर, वेदर इट इज पेटेंट, ड्रॉइंग, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट के आइडिया के इन्वेंशन, तो यू पे रॉयल्टी। नाउ थिंक अबाउट इट, सपोजिंगली आई राइट अ बुक, my job is to write a book, selling is not my responsibility, that Coppergate will do, it is their responsibility, I am under contract for books and video lectures, in my books or video lectures nobody else ka logo can come, because my job is only to record and give it to them, type and give it to them, then printing, publishing, ensuring that quantity is coming on time, ensuring that if anybody has placed an order, so it has reached on time, if there is any problem, if there is any serial key to be given, that admin work will be done by them. Matlab, my involvement is only once, and then I have to bus record once, I don't believe in gada mazduri, record lectures once in a year, wo bhi direct tax hai na, isla once in a year we have to do, had it been costing FM or accounts, to 10-10 saal tak it does not change also, till the time course does not change, record and give, they will sell, add on karte raho, new RTP, record and add, new mock test, record and add, wohi karna hai, you don't have to record concept, the concept don't change, there is no amendment in costing or FM, I record, give it to them, go home and sleep, morning I get up, your bank account has been credited by thak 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 thak, amount mein poochho, kya karoge janke? You understand there is no involvement by me regularly, then such royalty can't come also under
पीजीपीपी. देखो सैलरी तो नहीं है बिकॉज आई एम नॉट एनीबडीज एम्प्लॉय. हाउस प्रॉपर्टी नहीं है, कैपिटल गेन नहीं है, डज नॉट नीड टू बी एक्सप्लेन. कंफ्यूजन अराइजेस ओनली बिटवीन बिजनेस एंड IFOS. Why is it kept under IFOS? Because the person who has created the asset is not getting involved into the day-to-day operations. Create karke de di. Whether book or lecture, but create and give. That is why IFOS. Vaise ek baat batao. You classify under PJBP or no, then also it won't make any difference. Saj bolta hun. In case of salary, there is no deduction. Only 50,000 and entertainment allowance. Capital gain ka calculation is very rigid. So is house property, it gives standard deduction. PGBP may you get deduction of all actual expenses incurred for earning income. IFOSB somewhere in this chapter bolega, all actual expenses incurred for earning income will be allowed as a deduction. So supposingly meri book likhne ke liye, I have to buy some material, I have to buy some stationery, I have to take internet connection to go and check income tax ka website for new circulars. Ye sab mera expense hai. तो IFOS में आई विल शो रॉयल्टी, आई कैन टेक दिस डिडक्शन. तो सेम थिंग आई कैन डू इन PGBP ऑल्सो. तो 10 लाख का रॉयल्टी है एंड समझ लो 2 लाख का एक्सपेंस है, तो 8 लाख आई हैव टू पे टैक्स. दैट 8 लाख इज 8 लाख वेदर आई पुट इट अंडर PGBP और आई पुट इट अंडर IFOS. द टोटल इनकम डज नॉट चेंज. इसलिए बिटवीन PGBP एंड IFOS इफ यू आर एवर कंफ्यूज, इट्स ओके, पुट इट एनी वेयर, राइट इट एनी वेयर, इट वॉन्ट मेक एनी डिफरेंट. बिकॉज देर इज वन कॉमन थिंग बिटवीन PGBP एंड IFOS. In both these chapters, there is no standard deduction. We get deduction of actual expenses. The computational rules of both heads are same, which is why it does not make any difference. Your total income will not change even by a rupee between PGBP and IFOS. Isle un dono ke beech mein never fight with me. You think, nahi nahi sir, lekin royalty hai, bar bar you are doing. So PGBP, you write in PGBP. The income will remain same. So will be the tax liability. It's a matter of classification, bas. बट ये तो यू हैव टू अग्री नो, इट इज नॉट सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी एंड कैपिटल गेन्स. ठीक है, रॉयल्टी लॉजिक समझा, व्हाई इट विल कम इन पीजीबी. तो जैसे आई डिस्कस्ड रॉयल्टी विद यू, वैसे आई विल डिस्कस ऑल द इनकम्स. दैट डिस्कशन इज स्मॉल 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 डिस्कशन, फिनिश एवरीथिंग. बट देर इज वन इनकम जिसका डिस्कशन इज बिग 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 बिग, इसलिए आई एम नॉट डूइंग इट राइट नाउ, दैट वी विल डू एट द एंड. समझा क्या? चलिए नेक्स्ट इनकम, डिविडेंड. डिविडेंड विल ऑलवेज, एक तो डिविडेंड क्या होता है दैट यू नो, तो डिविडेंड विल ऑलवेज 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 बी टैक्स अंडर IFOS. इवन इफ यू आर अ शेयर ट्रेडर. सर कैसे? सर लिसन, इफ यू आर ट्रेडर द प्रॉफिट ऑफ सेलिंग शेयर्स इज योर बिजनेस इनकम. डिविडेंड इज ऑलवेज साइड इनकम, इट इज इन्वेस्टमेंट इनकम. डिविडेंड विल ऑलवेज बी टैक्स अंडर income from other sources, always under IFOS. Is that clear? Ek zamana tha where I had no discussion on dividend because I just had to tell students, bro, company will pay dividend distribution tax, so shareholders ke liye it used to be exempt. With the deletion of that exemption, shareholders have to pay tax on dividend under IFOS. But thoda discussion karu chalega? क्या? नहीं नहीं सर नहीं, गो टू द नेक्स्ट इनकम. वी अंडरस्टूड डिविडेंड इज IFOS, नाउ गो टू द नेक्स्ट इनकम. क्या करूं डिस्कशन? सही पकड़े. इफ आई एम अ रेजिडेंट, तो द डिविडेंड कैन बी अर्न फ्रॉम डोमेस्टिक और फॉरेन कंपनी, बोथ विल बी टैक्सेबल. बट इफ आई एम अ नॉन रेजिडेंट, देन ओनली डिविडेंड ऑफ अ डोमेस्टिक कंपनी विल बी टैक्सेबल. व्हाई? एंड फॉर नॉन रेसिडेंट ओनली वॉट इंडियन इनकम. ये समझा बेसिक? चलिए दैट इज क्लियर. सेकेंड, डिविडेंड विल ऑल्सो इंक्लूड समथिंग कॉल्ड डीम्ड डिविडेंड, विच इज गिवन अंडर सेक्शन 222. वैसे 222 में देर आर 5 क्लॉसेस ABCDE, बट 222 का ए इज एग्जैक्टली सेम एज सी ओनली, बट डिफरेंस इज दैट ए में देर इज नो लिक्विडेशन, सी में देर इज लिक्विडेशन. मालूम नहीं ना वॉट आई एम टॉकिंग अबाउट? कोई आइडिया नहीं भाई. क्या वो तो मैं अभी बोला, वो वॉट इज 222 सी? हाउ टू कैलकुलेट दैट डीम डिविडेंड? हाँ याद आया, याद आया, याद आया.
Fair market value of the asset distributed is taken under capital gain sale consideration, but not the entire amount. To the extent of free reserves, including bonus, is treated as dividend. That goes in IFOS. Baki ka will be treated as capital gains for shares, and then when the asset is sold in future, that entire FMV is taken as cost of acquisition. So 222C to we have studied. For 222A and C is pura ka pura same only. Okay. What is 222A or C? Free reserves. Including bonus, capitalized profits. A and C to pura ka pura same. Is that clear? Okay. 222 ka jo B hai na, B if you want to know. 222B. Section 2, clause 22, sub clause B. If you want to know, honestly speaking, even if you don't know, it is okay, but I am covering. You just need to know C and E. D to touch bhi mat karna. Final wala students also are not done or not doing that. D ignore karo. A and C are same. C we have completed in capital gains. I can directly take you to E and finish. Lekin B, fatafat bolta hun. If you have given any bonus shares to preference shareholders, or you have given, matlab 222B mein bhi do part hai, or you have given bonus debentures to equity or preference shareholders. Dekho, pura picture clear karte. I'll explain both lines. Logic of the two lines. Okay? Aur yahan pe bhi inhone bola hai, maximum will be treated to the extent of free reserves, including bonus. But ye hai kya? We are doing list of incomes that will be covered under IFRS. Usme we are doing an income called dividend. Under dividend, resident will pay tax on world dividend, non-resident on Indian dividend. This dividend will also include something called deemed dividend. 222C and 222A are same. When a company going concern mein gives asset to shareholder, to A comes. Liquidation mein gives asset to shareholders, to C comes. But calculation is same. Fair market value of the asset received, but restricted to free reserves, including bonus. So how much are we going to tax under dividend? Free reserves, including. Achha, by the way, full free reserves, including bonus, will not be taxable for one shareholder. Total hai, to proportion hai. Take hai? What is 222B? This has got 2 points. You have given bonus shares to preference shareholders. How do you give bonus? How matlab? Let me frame my question properly. From what do you allot bonus? When you are creating bonus shares, so what are you debiting? Reserves and surplus account debit to bonus to shareholder account debit to equity share capital. Matlab, can I say we are capitalizing our profits? Matlab, our reserves we are distributing. Do your preference shareholders have right over your reserves? They have only one limited right. Kya? Fixed dividend. You know what is preference shares? They don't get share in profits. They don't get that. They have committed a fixed dividend, no? They won't get share in profits. Then why are we giving them bonus shares? Why are we distributing our reserves to our preference shareholders? Guess them. Dividend monetary dene ki jagah pe indirectly they are giving dividend. Monetary dividend nahi de rahe. We are giving kind mein dividend, free mein shares. And same thing we are doing as far as distribution of debenture. Dekho, preference shareholder ko you give shares or debentures, you are distributing your profits. Equity shareholders ko you are giving debentures, so you are distributing profits. Think about it. Equity shareholders ko you give more shares, no? So you are not distributing anything. It is theirs only. Wo unka hi hai. Then you are not distributing anything extra. Isliye bonus shares to equity shareholders is not covered. What is covered? Only bonus debentures. Lekin preference shareholders ke liye, whether it is shares or debentures, it will be treated as deemed dividend. This used to be relevant once upon a time when India had a DDT. I am the company, you are my shareholder. If I give you any dividend in money, so I will have to pay dividend distribution tax to the government. You get exemption, but I bear the tax. Come. You want dividend? Take this share. Iska worth will indirectly become your dividend. No, free mein de raha na.
But if we shout dividend, dividend, dividend in our AGM, तो DDT लगेगा. आप समझा क्या? We don't want to pay. तो come here, take this share free. Take this debenture free. आप समझा? They were getting this in lieu of dividend. चुपके से, secret में. That is why they called it deemed dividend. With DDT being abolished, no company does this. इसीलिए I told you it is irrelevant. I am not even, you know, I am consuming time and covering it up. वैसे आप इसको छोड़ दो. You just need to know C. वो भी इसलिए नहीं कि it has impact in IFOs, but इसलिए because it has impact in capital gains. And that is where we have studied. Or you need to know E. E. This can be asked in IFOs का sum also. Okay? बाकी you can forget A, C, D, B. B तो A, B and D तो you forget only. C you don't forget because of capital gains. Focus on 222E. This is applicable to a private company. Private company. Okay? Part 1. Two parts है, एक-एक करके करना. A, B में भी two parts था ना? E में भी two parts है. 222E, part 1. Supposingly there is a company X Private Limited. Closely held company is private company. Widely held company is a public company. Is this company fulfilling the criteria of private company? Okay. Mr. A is holding interest in this company. Mr. A is holding something called beneficial interest in this company. Beneficial interest. Beneficial interest ka matlab hota hai, whenever you are holding 10% or more along with your relatives. So that holding will be called what? Beneficial. If Mr. X, Mr. A has got 8 and his wife has got 2, is that beneficial holding? Yes. And wife has 8 and he has 2, so? Because 8 plus 2 and 2 plus 8, dono 10 hota. And equal to 10 is also covered. My question is, with this holding proportion, will he be exercising some control over here? Little control he has. This company has earned a good number of profits. Profits hai. And profits hai na, jaise P&L account is showing profit now. So he wants this profit. Ye mereko dena dena, paisa de paisa de paisa de paisa de paisa. He wants this profit. So kya hai? Shareholder ka hi to hai na profit. You can distribute profit. What do you call that? Dividend. If this company distributes dividend, you are the first person who will get your 10% holding. But distributing dividend is not good. Reason. Those days to DDT was there. Chalo, abhi DDT nahi bhi hai. But there is another minus point. Mr. X ka holding, Mr. A ka holding kitna hai? Minimum 10. It can be higher. Upper side it can be anything. Supposingly 80%. Is he beneficial holder? After 10 anything is beneficial? If the company declares a dividend, then it has to give to every shareholder, including those 20% minority shareholders. But India is not a country for minorities. No? Come on. If dividend is declared, so everyone will have to be paid. So, main hi lunga. So, idea from this company, he is taking a loan. Advance or a deposit. Journal entry. यहाँ पे loan given account debit to bank account. यहाँ पे bank account debit to loan received account. Year after year, balance sheet after balance sheet, this company will show receivable. He will show payable. Receivable, payable, receivable, payable, receivable, payable. One day he won't give it back. Don't forget, he has control over you. Don't give it back. आप समझा क्या? Basically, dividend के ऊपर mask लगा के you gave it in the name of loan. Just because you did not want to give it to everyone. If we declare dividend, we have to give it to everyone. So idea, नाम change करके दो. Whatever name you change, this is going to be treated as dividend which is taxable under IFOS 222E. Is that clear? Who is getting the loan? A.
एंड लेटर हैज द मैलिफाइड इंटेंशन ऑफ नेवर गिविंग इट बैक, उसके लिए इट इज द लोन विच इज टैक्सेबल एज डिविडेंड. डिविडेंड का कलर चेंज करके दिए, डीम्ड डिविडेंड. समझ. एंड दिस इज रेलेवेंट इवन टूडे बिकॉज इफ यू आर अ शेयर होल्डर इन अ प्राइवेट कंपनी विथ मिनिमम, दिस कैन हैपन इन प्राइवेट ओनली. पब्लिक के अंदर यू गिव लोन एंड देन यू डोंट टेक इट बैक, वो एजीएम में ना शेयर होल्डर खा जाएगा डायरेक्ट. पब्लिक में दिस व्हाट डू यू कॉल, इन महाराष्ट्र वी कॉल इट जोन. व्हाट डू यू कॉल इट, सेटिंग, चीटिंग. पब्लिक में इट कांट बी डन, प्राइवेट में इट विल हैपन. तो वर्ड्स में अगर बोलू, लोन एडवांस और डिपॉजिट रिसीव्ड बाय अ बेनिफिशियल शेयर होल्डर फ्रॉम अ क्लोजली हेल्ड कंपनी. लोन एडवांस और डिपॉजिट रिसीव्ड बाय बेनिफिशियल शेयर होल्डर फ्रॉम अ क्लोजली हेल्ड कंपनी. मजा आया. बट वी लिव इन अ कंट्री कॉल्ड इंडिया. आइडियाज है ना लोगों के पास. वंस अगेन इट इज द सेम मिस्टर ए हु इज स्टिल द बेनिफिशियल शेयर होल्डर ऑफ एक्स प्राइवेट लिमिटेड. सेम स्टोरी अगेन. यर देर आर लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ प्रॉफिट. अगेन ही हैज द मैलिफाइड इंटेंशन, पैसा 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 पैसा. बट कैन ही डिक्लेयर डिविडेंड एंड टेक इट, नहीं, क्योंकि एवरी वन विल हैव टू बी पेड. कैन ही टेक लोन, तो पार्ट वन विल अप्लाई. आइडिया शक्ति पेक्षा युक्ति श्रेष्ठ. इट्स ओके. ब्रेन इज सुपीरियर टू ब्रो. इट्स ओके. आइडिया, हाँ, अक्कल भैंस से बड़ी. ही विल बी लाइक, नहीं नहीं सर, अक्कल तो इतने में आ जाती, भैंस थोड़ी आती, तो भैंस बड़ी. विल कीप अ लेक्चर ऑन दैट. आइडिया, मिस्टर ए स्टार्टेड अ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन वेयर ही इज सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होल्डर. एनीबडी बिकम्स बेनिफिशियल विद हाउ मच इंटरेस्ट, 10. सब्सटेंशियल में आई हैव टॉट यू दिस इन क्लबिंग बिकॉज आई फिनिश क्लबिंग फर्स्ट, नहीं तो आपको नहीं पता होता. नहीं, सब्सटेंशियल मींस होल्डिंग 20 और मोर विद रिलेटिव. व्हेन डू यू बिकम बेनिफिशियल शेयर होल्डर और बेनिफिशियल इंटरेस्ट होल्डर, 10, बट सब्सटेंशियल 20. तो सुनो, इफ दिस बिजनेस इज अ प्रोप्राइटरशिप, तो ए इज प्रोप्राइटर. फॉर्म है तो 20% पीएसआर, कंपनी है तो 20% इक्विटी शेयर्स, 20% और मोर वोटिंग पावर. तो कैन आई से इन दिस बिजनेस मिस्टर ए का लिटल तो चलता होगा. तो नाउ वी कम टू द ऑब्जेक्टिव. रिमेंबर मनी वॉज यर, दिस मनी वी वॉन्ट टू ब्रिंग यर. वी कांट कॉल इट डिविडेंड, नहीं तो वी हैव टू गिव एवरीवन. वी कांट कॉल इट लोन, नहीं तो पार्ट वन विल अप्लाई. तो आइडिया, एक काम करना, एक्स प्राइवेट लिमिटेड गिव द लोन एडवांस डिपॉजिट यर एंड हाउ टू टेक इट फ्रॉम यर दैट यू डोंट बॉदर. डोंट टेक डायरेक्टली, टेक इनडायरेक्टली. आप समझा आइडिया. फाइनली दिस विल ऑल्सो बी ट्रीटेड एज डीम्ड डिविडेंड अंडर सेक्शन 222E. बट फॉर हुम, ऑब्वियसली हु इज रिसीविंग. देखो, हमको इससे मतलब नहीं है लेटर द बिजनेस इज गोइंग टू गिव इट टू मिस्टर ए, रिसीवर के लिए दिस इज डीम्ड डिविडेंड. तो अभी मेरा वर्ड से सुनो. लोन एडवांस और डिपॉजिट रिसीव्ड बाय बेनिफिशियल शेयर होल्डर फ्रॉम क्लोजली हेल्ड कंपनी, पार्ट वन. लोन एडवांस डिपॉजिट रिसीव्ड बाय अ बिजनेस इन विच बेनिफिशियल शेयर होल्डर हैज गॉट सब्सटेंशियल इंटरेस्ट, बाय अ बिजनेस इन विच बेनिफिशियल शेयर होल्डर हैज गॉट सब्सटेंशियल इंटरेस्ट. दिस विल बी 222E का पार्ट वन एंड टू रिस्पेक्टिव. इज दैट क्लियर? तो डू यू अंडरस्टैंड? डिविडेंड का कलर चेंज करके वी वर ट्राइंग टू गिव, बट दैट विल स्टिल बी ट्रीटेड एज डीम डिविडेंड एंड टैक्सेबल फॉर द रिसीवर. केस वन में शेयर होल्डर हिमसेल्फ, केस टू में द बिजनेस. पॉइंट्स टू बी नोटेड. फर्स्ट पॉइंट, आई डोंट वांट एनी. अच्छा, बाय द वे, ये तीन पॉइंट टू बी नोटेड से क्या होएगा? 222E विल गेट ओवर. 222E ओवर मतलब डिविडेंड ओवर. देन आई विल राइट पॉइंट डी इन विच लिस्ट? IFOS. Specifically IFOS. Don't forget that list is going on. इतना सारा discussion we had on dividend. So sir, ऐसे तो आप सब income discuss करेगा, royalty also we discuss. तो gift क्यों नहीं? Because gift is much much bigger than this discussion. Okay? जितना time we have taken to complete all the deemed dividends, no, उतने में तो gift का introduction will also not get over.
कोई बात नहीं, टाइम विल कम पॉइंट्स, कंफ्यूजन नहीं चाहिए. एज अ स्टूडेंट यू शुड हैव आस्क्ड सर सपोजिंगली ही हैज टेकन अ लोन, नीड था तो लिया, बट ही इज पेइंग इंटरेस्ट सर. सर आफ्टर फ्यू डेज ही हैज रीपेड द लोन. तो आप समझा क्या मतलब, योर इनसाइड आर्ग्यूमेंट इज दैट सर डोंट टैक्स हिम, ही इज पेइंग इंटरेस्ट, ही इज रीपेइंग. तो सुनो 222E इज कंपल्सरी, इवन इफ लोन इज रीपेड, भाड़ में गया, इवन इफ इंटरेस्ट इज पेड. मैं क्या बोलता हूं, यू रिमेंबर बाबू भैया स्टडीड हाउ मच टाइम इन स्कूल, नहीं दोपहर तक, रिमेंबर नाउ, सुबह मेरा बाप मेरे को स्कूल पे छोड़ के गया, दोपहर को पूरा स्कूल. हाँ वही, यू टेक अ लोन इन द मॉर्निंग एंड रीपे इन द आफ्टरनून, स्टिल डिम डिविडेंड, टू हेल विद इंटरेस्ट एंड टू हेल विद रीपेमेंट, स्टिल डिम डिविडेंड. आर वी क्लियर, एब्सोल्यूटली क्लियर, शाबाश. चलिए सेकेंड, मैक्सिमम डिम डिविडेंड equal to free reserves is something that we have always written. In fact, the same thing is written in 222 ABCD also, but excluding bonus. In the other sections, it is including bonus. Here it is excluding. Kya hai? Law yahi hai. In the other four, it is including bonus. Here it is excluding. Once upon a time, there was reason, logical reason. That reason is irrelevant. I can give you the reason, but it is not relevant now. Le lo. 222 ABCD पे DDT लगता था, E पे there was no DDT, receiver only had to pay tax. तो think about it, in 222 ABCD, who will have tax liability? Company. But in E the receiver, correct है? Now who declares bonus? Company. तो company to reduce its own tax liability was declaring bonus for 222 ABCD. But E में तो we don't have to pay any tax. Why will we declare bonus? There was no bonus manipulation by companies. For E purposes. इसलिए यहां पे bonus was excluded. But यहां पे current point is this, that अभी तो anyways ABCD सब में company does not have to pay tax. Correct or no? But this is as it is since so many years. So ABCD में bonus will be included, but E में bonus will not be included. And तीसरा point, 222E not applicable for any transaction in the ordinary course of business. देखो वो interest was being paid या loan is repaid, that doubts came, those doubts came, no? Have we answered that? क्या भाड़ में गया, it is compulsory. But did you get this other doubt? No one asked कि sir अगर genuinely कोई transaction for business किया तो, supposingly this company is in banking business, yeah? Its business is to give loan to the whole world. So will it not give loan to its own shareholder? Now, are you trying to say that apna shareholder should take loan from competing bank? Otherwise, he will have dim dividend ka liability. Aap samjha kya? So we can't prohibit that. Okay? So banking business pay, it won't be applicable. Haan, lekin, actually banking nahi bola hai. Any business ka ordinary course, because only loan nahi, advance and deposit is also covered. How old are you? 18. Year of birth? 2004. Four mein? Which month? July 2004. Matlab you were born after I entered college. Itna gap hai bhai apne mein. Bahut chota yaar tu. Supposingly 6 years baad you will get married. Ye gujju no? To auction. Ek bar, do bar, teen bar, thak sold. ऐसा ही होता है, हमारे में भी ऐसा होता है. एंड मोर क्वालिफाइड मतलब हायर द बिडिंग अमाउंट. इफ आई गिव यू एन ऑप्शन वेयर विल यू लाइक टू गो इमीडिएटली आफ्टर मैरिज, तो क्या है आपका चॉइस? विथ हुम का काम मैं नहीं करेगा, मतलब मेरी साइड बिजनेस नहीं है मेरा. वेयर ऐसे एक डेस्टिनेशन बोलना, मैं सर सूरत जाइस हूं, फॉरेन कंट्री नहीं, मतलब विल बी लाइक के सर नहीं, मैंने तो सूरत गमे,
किधर तो बोलना, चूज अ डेस्टिनेशन, पानी बाद में पीना, स्विट्जरलैंड. तो लिसन लिसन, फॉर अ गुज्जू क्या होता है मालूम है कि डेस्टिनेशन गया भाड़ में, साइट सीइंग गया भाड़ में, व्हाट फैसिलिटीज आर देयर, व्हाट होटल इट इज देयर भाड़ में, जम्मनू तीन टाइम, ये दिस शुड बी परफेक्ट, फूड शुड बी तीन की जगह फाइव टाइम बोलेगा ना, दैट विल गिव यू वन हाई टी एंड वन नाइट का कुछ, आफ्टर डिनर ऑल्सो विल गिव यू सम आइसक्रीम, ऐसा कुछ, दैट इज मोर एक्साइटिंग फॉर अ गुज्जू देन द डेस्टिनेशन इटसेल्फ. And despite the full package containing everything, though bag khane ka extra he will take. Gujju after all. Hai na, dekh, don't deny this. Fact hai. So, jis tour company se you do the booking, usko you will tell ke bhai mere behalf pe book food, mere behalf pe book some activity, sightseeing, aisa kuch bhi, matlab bungee jumping, skydiving, aisa koi bhi activity hai, to advance booking karo. Hotel ka advance. Matlab the tour company in India has paid an advance to that company. अब क्या ये possible है that the tour company of India is a private company? And those companies where we have paid advance, किधर? Hotel वाला company, food वाला company, they are shareholders in this travel वाला company. Possible? And we have given 10% or more. And we have given loan, advance, deposit, all three are covered in deemed dividend, no? But then this will stop you from facing any problem, any transaction done in the ordinary course of business 222E will not be applicable. Understood? कौन सा माउंट इटली सच्चा है कि क्या है? Is that your doubt? नहीं बोल. बट फॉर दैट द कंपनी हैज टू बी ऑल्सो बैंकिंग कंपनी, और कहां से लाओगे? ओके, यू नीड टू प्रूव इट इफ यू आर एबल टू, उसके लिए ऑल द पेपर वर्क शुड बी परफेक्ट, इफ यू कैन देन नो वरीज. इज दैट क्लियर? 222E. नाउ दैट्स योर डिविडेंड विच विल बी ऑलवेज टैक्सेबल अंडर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज. आर वी क्लियर? चलिए, पॉइंट डी इन द लिस्ट ऑफ आईएफओएस, विनिंग फ्रॉम लॉटरी, लगा है कभी? नहीं. सम पीपल सेड विक्की कौशल का लगा है. लॉटरी कुछ भी, मतलब क्रॉसवर्ड पजल. अरे न्यूज़पेपर में आता है सुडोकू, सुडोकू वो सब. हाँ, कार्ड गेम्स, कम ऑन, दिवाली, तीन पत्ती, हाँ, रम्मी, हाँ, लॉटरी, क्रॉसवर्ड पजल, कार्ड गेम, एनी अदर गेम इन द नेचर ऑफ लक, चांस, दैट इज बेटिंग, गैम्बलिंग. ये बहुत लंबा इनकम नहीं हो गया? इतना लंबा नाम ऑफ वन इनकम टैक्सेबल अंडर आईएफओएस. शॉर्ट में, दिस इज अ वेरी वेरी फेमस नेम इन इनकम टैक्स. यू विल हियर अ लॉट ऑफ पीपल स्पीकिंग दिस एवरी टाइम दे रेफर टू बेटिंग इनकम्स अंडर इनकम टैक्स, गैम्बलिंग इनकम्स, गेम शो इनकम्स. दिस इज नोन एज कैजुअल winnings. Winnings where you have not put any effort, it is luck by chance, element of luck. Such winnings will be called casual winnings. Lottery, betting, gambling, all of them. Listen, Mitro, once upon a time, no, the section had only this much, lottery, crossword puzzle, card games. Okay? Then in the year 2000, 4 years before you were born, history of Indian TV changed by a revolutionary game show. Generations have changed. The only constant is KBC. First crorepati. A guy called Harshvardhan Nawate from Mumbai. How would you know that? Those generation, that generation ka people know the name by heart. Because aplam manustu from Mumbai, Harshvardhan Nawate. And typical Bachchan Saab,
एवरी टाइम एनीबडी वाज हॉट सीट, आज ही अगर यहां से 1 करोड़ रुपए जीत गए तो ये क्या क्या करेंगे, दैट बच्चन साहब ओनली, मतलब व्हाट यू विल डू ही यूज्ड टू से। तो हर्षवर्धन नवाटे ने अपने फॉर्म में बोला था, आई लिव इन मुंबई, आई फेस इट, आई फेस अ लॉट ऑफ डिफिकल्टीज फॉर डेली कम्यूटेशन बिकॉज आई हैव टू ट्रेवल बाय लोकल ट्रेन, सो इफ आई विन 1 करोड़ रुपीज आई विल बाय 1 लोकल ट्रेन फॉर इजी ट्रेवलिंग इन मुंबई। ही सेड दैट पुअर गाय, ही वन 1 करोड़ रुपीज, व्हेन ही वन 1 करोड़ रुपीज ही सेड दिस इज नॉट बैटिंग एंड गैम्बलिंग, दिस इज नॉट कैजुअल, आई हैव पुट एफर्ट। क्यों के सर देखो दिस सेक्शन वॉज गेटिंग ओवर हियर, आई हैव नॉट प्लेड रोटरी, क्रॉसवर्ड पजल और कार्ड गेम, तो मेरा इनकम नॉर्मल इनकम, करेक्ट और नो? डज द असेसी अपियर टू बी गिविंग अ करेक्ट आर्ग्यूमेंट? लॉ गॉट अमेंडेड, एनी अदर गेम इन द नेचर ऑफ बैटिंग गैम्बलिंग, नेचर ऑफ चांस, चांस तो है ना, यू हैव टू अग्री, बिकॉज आफ्टर केबीसी बिकेम पॉपुलर अ लॉन्ग लिस्ट, अ प्लेथोरा ऑफ टीवी गेम शोज केम इन टू एक्सिस्टेंस, देर वॉज अ टीवी गेम शो सवाल 10 करोड़ का होस्टेड बाय अनुपम खेर एंड मनीषा कोइराला, देर वॉज अ टीवी गेम शो कॉल्ड छप्पर फाड़के होस्टेड बाय गोविंदा, देर वॉज अ टीवी गेम शो कॉल्ड 10 का दम होस्टेड बाय सलमान खान, देर वॉज अ टीवी गेम शो क्या आप 5वीं 5 से तेज है होस्टेड बाय शाहरुख खान, इनफैक्ट शाहरुख खान ऑल्सो फॉर अ ब्रीफ पीरियड वॉज द होस्ट ऑफ केबीसी, केबीसी इटसेल्फ वॉज ऑल्सो होस्टेड, लाइन लग गया टीवी गेम शो का, नन ऑफ देम वर एज सक्सेसफुल एज केबीसी, बट लाइन तो लगा, केबीसी हैज बीन सो सक्सेसफुल दैट देयर इज बंगाली केबीसी, मराठी केबीसी, यू नो दैट, मराठी केबीसी में आई थिंक दैट एक्टर सचिन खेरडीकर, खेरडीकर नहीं क्या, सचिन खेड़ेकर, हाँ, ही डज द होस्टिंग ऑफ मराठी केबीसी, आई थिंक बंगाली केबीसी में, आई एम नॉट श्योर, लेकिन शायद सौरव गांगुली डिड, आई एम नॉट 100% श्योर अबाउट इट, यू अंडरस्टैंड द पॉपुलरिटी ऑफ द गेम शो, हाँ, तो लिसन, वी वॉन्ट टू पुट दैट ऑल्सो अंडर कैजुअल विनिंग, सो एनी अदर गेम, आपको ये तो नहीं लग रहा है सर ही इज टैलेंटेड देयरफॉर ही आंसर्ड क्वेश्चंस, बट वो हॉट सीट पे जाने के लिए यू नीड लक, हाँ, तो ऑल दिस विल बी कैजुअल विनिंग्स टैक्सेबल अंडर IFOS, लॉजिक लगाओ, इज दिस सैलरी? नहीं, इज दिस हाउस प्रॉपर्टी? नहीं, एंड दिस इज नॉट कैपिटल, इफ एट ऑल यू आर्ग्यू बिटवीन PGBP एंड IFOS, वो तो मैंने पहले ही बोल दिया, डोंट आर्ग्यू बिकॉज बोथ केसेस द ट्रीटमेंट इज गोइंग टू बी सेम। दूसरी बात, इनकम टैक्स डज नॉट वॉन्ट यू टू मेक बैटिंग योर बिजनेस, इवन इफ बैटिंग इज योर मेन बिजनेस, इनकम टैक्स वॉन्ट्स टू स्टिल ट्रीट इट एज अ साइड एक्टिविटी, इनकम टैक्स अज्यूम्स दैट बैटिंग कैनॉट बी योर मेन बिजनेस, इट कैन ऑलवेज बी साइड एक्टिविटी, सो इवन इफ यू मेक इट योर रेगुलर एक्टिविटी, ड्रीम इलेवन वालों, इवन इफ यू मेक इट योर रेगुलर एक्टिविटी, वी विल ट्रीट इट एज IFOS, इज दैट क्लियर? और कुछ बातें बताता हूं अबाउट दिस कैजुअल, कैजुअल विनिंग का मीनिंग इज क्लियर, टैक्सेबल अंडर IFOS, दैट इज क्लियर? नाउ सुनो, इसके अंदर यू विल नॉट गेट एनी डिडक्शन ऑफ एक्सपेंसेस, नॉर्मली IFOS का एक्सपेंसेस, जैसे मैंने बोला ना, रॉयल्टी के सामने इंटरनेट का पैसा, स्टेशनरी का पैसा अलाउड है सर डिडक्शन, बिकॉज दे आर एक्चुअल एक्सपेंस, बट इस इनकम के सामने यू वॉन्ट गेट एनी डिडक्शन, मतलब यू बाय 100 रुपीज का लॉटरी एंड यू विन 1000 रुपीज, you don't pay tax on 900, you pay tax on 1000, no deduction, you will not get any chapter 6A deduction jo GTI ke baad mein milta hai na, supposingly this 1000 is your only income and isse you have paid your life insurance premium jiska there is a deduction, lekin iska kuch bhi nahi, matlab you can take deduction against salary, house property, PGBP, capital gains, IFOS, but not against कैजुअल विनिंग, कैजुअल विनिंग के सामने यू कांट माइनस एनी डिडक्शन, मतलब कैजुअल विनिंग विल एंटर योर फुल टैक्सेबल इनकम मित्रों, एंड इट विल बी टैक्स्ड एट अ फ्लैट रेट ऑफ 30%। नाउ दिस इज नॉट अ डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट फॉर यू, यू ऑल नो अबाउट द कॉन्सेप्ट के टोटल इनकम में से टैक्स लगाने के लिए इनकम विल बी सेग्रीगेटेड, फॉर एग्जाम्पल शॉर्ट टर्म स्टॉक मार्केट 111A का इनकम है तो सेग्रीगेट करके वॉट रेट यू विल अप्लाई 15%, लॉन्ग टर्म स्टॉक मार्केट 112A का इनकम है तो वॉट रेट यू विल अप्लाई, सेग्रीगेट फुल इनकम, लेकिन टैक्स ऑन एक्सेस ओवर 1 लाख 10%,
अगर लॉन्ग टर्म अदर देन स्टॉक मार्केट मतलब लैंड बिल्डिंग गोल्ड ज्वेलरी तो 11220. Likewise, this will also be segregated. If you want to know the section number, 115BB. बड़ा बाजी करें ना, 30%. This income will be taxed at a special rate of 30. वो भी कौन सा? Not 900, full 1000, no deduction of expense. Normally, if our incomes are up to 250,000, no, we don't pay any income tax. What is it called? Basic exemption. लेकिन इस इनकम के लिए यू विल नॉट गेट एनी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट ऑल्सो. मतलब सुन लो, इफ 1000 रुपीज इज योर लॉटरी विनिंग्स, 300 इज योर टैक्स लायबल. नो बेसिक एग्जेम्पशन, नो डिडक्शन ऑफ एक्सपेंस, नो चैप्टर 6A का डिडक्शन, कोई भी नहीं बेनिफिट मिलेगा. एवरी रुपी विल बी टैक्सेबल एट अ फ्लैट रेट ऑफ 30%. सेग्रीगेटेड फ्रॉम योर इनकम, सीधा अप्लाई 30%. बाकी की इनकम के ऊपर अप्लाई वॉट एवर टैक्स यू हैव टू. दिस विल बी टैक्सेबल एट 30%. इज दिस क्लियर? नाउ यू अंडरस्टूड व्हाई हर्षवर्धन नवाठे वांटेड इट टू बी कॉल्ड एज नॉर्मल बिजनेस इनकम. बिकॉज इफ इट इज कॉल्ड नॉर्मल बिजनेस इनकम तो रेट ऑफ टैक्स हूं नहीं नॉर्मल, नॉट 30. नॉर्मल बिजनेस इनकम तो विल ही गेट डिडक्शन ऑफ एक्सपेंस. तो वो क्या बोला पता है? सर, इन ऑर्डर टू प्रिपेयर फॉर केबीसी आई टूक कोचिंग ऑफ जीके जनरल नॉलेज. I purchased books to study so that I can participate. I traveled from my house to Film City Goregaon in taxi, traveling expenses. All expenses are allowed as a deduction under normal provisions of income tax. In PGBP and IFOS, so I will treat it as normal IFOS, not casual winnings. Because it is not lottery, crossword and card game, and SSE was appearing to be very, very right. But law got amended. This is by the way, those days casual winnings ka income tax rate was 40%. Or 10% surcharge bhi tha, matlab 40 ka 10, 44 ho jata. Matlab when Harshvardhan got 1 crore, Bachchan saab signed a check. To ye lijiye check. Aisa photo khichwana. You really think Bachchan saab must be paying from his own bank account? That unka sign lagega? Nahi, wo khali camera ke liye. इट इज लाइक के वो मैन ऑफ द मैच वाले को इतना बड़ा तो वो वाला चेक लेके इट डज नॉट गो टू द बैंक. आई होप यू ऑफ द ब्रेन. वो तो एक्चुअल चेक तो एनवलप के अंदर डाल के वो तो ऐसे फोटो के लिए. बच्चन साहब सेलिब्रिटी नो आफ्टर ऑल. तो वो चेक असली वाला चेक नहीं है. असली वाले चेक पे 1 crore था ही नहीं. टीडीएस इज एप्लीकेबल. आप समझा क्या? तो 4 में भी ट्रेन नहीं आएगा ना. बिकॉज 40 lakhs इंटू 4 में डू यू थिंक 1 crore में एक ट्रेन हो जाएगा? एक कोच भी नहीं होगा. हाँ, गवर्नमेंट दूसरा बहुत कुछ ले सकता है बट नॉट ट्रेन फॉर श्योर. ओके, तो दैट इज वाई हर्षवर्धन नवाठे, बिकॉज ही डिड नॉट वॉन्ट टू पुट इट अंडर कैजुअल विनिंग्स, दैट इज वाई ही गेव ऑल दीज आर्ग्यूमेंट्स, बट अनफॉर्चुनेटली ही वॉज अनसक्सेसफुल. आप समझा? टैक्स ट्रीटमेंट ऑफ फर्स्ट वॉट इज कैजुअल विनिंग्स and what is the tax treatment of casual winnings. So did we do the discussion of this? Are we doing discussion of all incomes? Only incomes which we have not discussed is? Yes. Which we will do at the end. Haan bol. Well, if it's a, matlab, there are professional cards here also, and there are people who go abroad here, because it is crossword puzzle, it is going to be treated as casual winnings. उल्टा ये क्वेश्चन होना चाहिए था कि सर, आई हैव सिंगिंग टैलेंट एंड आई विन इंडियन आइडल. देखो, क्रॉसवर्ड इज तो स्पेसिफिकली मेंशन्ड है ना, तब तो वो पक्का कैजुअल विनिंग्स है ना. इंडियन आइडल इज अ टीवी गेम शो जस्ट लाइक केबीसी. बिग बॉस इज अ टीवी गेम शो ना. इट इज नॉट लॉटरी, क्रॉसवर्ड, कार्ड गेम. आप समझे क्या? तो एक्चुअली में क्या है कि ऑनेस्टली स्पीकिंग इट इज टैलेंट बेस्ड मनी, बट गेम शो में आने के लिए एक तो लक लगता है. ओके, प्लस विनिंग के लिए अगेन यू नीड लक, बिकॉज एवरीवन इज टैलेंटेड. एंड दूसरी बात क्या बताया, दोस कॉन्टेस्टेंट्स, आई माइट हैव टू यूज स्लैंग लैंग्वेज हियर, बट चलो आई विल बीप इट.
उनको डैश भी आइडिया नहीं अबाउट व्हाट इज इनकम टैक्स का लॉ. व्हेन द कंपनी इज मेकिंग पेमेंट दे डिडक्ट 30% एंड गिव एंड दे टेल देम के इतना इनकम टैक्स में गया है एंड दे हैव नो आइडिया ऑल्सो अबाउट इट. दे आर एक्चुअली पेइंग कैजुअल विनिंग्स का ही टैक्स. दे आर पेइंग इट एनी काइंड ऑफ टीवी गेम्स. And there is an argument in the favor also. Ultimately, winning is to luck based. No, getting selected in the competition is luck based. Rodis ka line dekha hai kabhi? At least once in life, you must have got that feel. Yaar, main bhi jaunga audition dene ko Raghu ke paas. I'll do Raghu ka ragging and come. Nahi, kabhi nahi aaya. Kabhi aisa man mein nahi aaya ki ek baar Raghu ke takle pe tabla baja. Nahi. So all game shows are casual games. Is that clear? Acha, Raghu is a little difficult to handle. Rajiv ke upar baja lena. Forget it. Let's go ahead. Next point T of which list? ये मत भूलना. Okay. Activity of owning and maintaining race horses. OMRH. OMRH is not an acceptable short form in exam. So you need to know the full name. And I am sure I have never mentioned this full name before in your class. Owning and maintaining resources. The only thing that I can tell you is this is IFOS. But sir, there are two questions. Question one, sir, what is this? And question two, sir, apparently by reading the point, we are getting a feeling that it is same as E. So I will explain what is OMRH, not an accepted short form. What is OMRH and how is it different from point D? Ek baat batao, nothing is same. So if you go to the race course on Derby Day, first Sunday of February, place your bet at number, and your horse wins, you are a bet winner. Point E lagega, casual winnings. Flat 30%, no deduction of expense, no basic exemption, no chapter 6. But what if you are the owner of the stud farm? Stud farm matlab dudes are not manufacturing. Stud, stable, tabela nahi, sorry, wo to gai ka hota hai, sorry. Stud farm, stable, English, Hindi mein kya bolta hai? Jo bhi bolta hai. Saif Ali Khan race nahi pata? Movie to bol raha, aur kya bol raha? So what else am I talking about? Race movie mein is the owner of stud farm. Nahi idea nahi. Let me try one more. Impossible that your generation know this. Impossible. Because 70s ke decade mein ek movie aaya tha. Unless you are an Amitabh Bachchan fan. Amitabh Bachchan, Seven Brothers, matlab unke upar. Kya? Haan, wahi. Satya pe satya. They were owners of stud farm. Let me try one more. But this is also before your birth. I think 1994, 1995. One of the best movies ever made. If I have to make a list of the Bollywood movies that I like, so I think it will be in top 5. Lifetime favorite. Mera choice hai na. And that's the only movie in which Salman and Shah Rukh have played full-fledged roles. Waise to wo log, wo kuch hota hai, maybe last mein Salman Khan aa jata hai. काजोल से शादी का तेरे घर आया मैं आया तो उसको लेके चला जाता है. बट फुल फ्लेजेड रोल सलमान एंड शाहरुख री इनकारनेशन के ऊपर था, रीबर्थ के ऊपर. हाँ, करण अर्जुन. नो आइडिया, एब्सोल्युटली नो आइडिया व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. क्या बात कर रहे हो? रेस का यूज करूं? मैं पूछने वाला नहीं था विच एग्जाम्पल आई यूज. आई वॉज नॉट गोइंग टू टेक योर परमिशन. आई वॉज जस्ट टेलिंग यू That if you ये गाना तो सुना होगा, ये बंधन तो प्यार का बंधन, that movie करण अर्जुन, it is based on reincarnation. तो both brothers get killed and then they take rebirth. When शाहरुख खान takes birth for the second time, no, he is born in एक पारसी बाबा का employee होता है, उसके घर में he is born and that बाबा जी is the owner of stud farm. फिर शाहरुख खान second वाले birth में stunts दिखाता है, horse के ऊपर बैठ के ऐसे वो कैटापल्ट से इज ब्रेकिंग कैटापल्ट ही इज ब्रेकिंग बॉटल्स एंड ऑल. वो स्टड फार्म है, मतलब वो हॉर्स का राइडिंग ट्रेनिंग. बेसिकली यू आर रनिंग अ स्टेबल वेयर यू आर बाइंग हॉर्सेस, फीडिंग हॉर्सेस, प्रिपेयरिंग देम फॉर द रेस
training the horses, training the riders so that your horse wins. Is all this your expense? Buying the horse, feeding it, training the rider, race participation fees. And if your horse wins, you get prize money. Aap samjha kya? This is not casual. You worked hard on this. You ensured that your horse wins. Itna effective training tha aapka. This is owning and maintaining race horses. Running a stable, a stud farm is OMRH. And the only thing common between D and E is that both are IFOS, nothing else. You are not betting here. You are putting effort of making your horse capable enough. What's the only thing common between these two? Both are IFOS. Other than this, there is no similarity. Matlab, iske andar, if you have incurred ye sab expense which I was talking about, you get deduction. Will you get chapter 6 A? Yes, you will get. इसके ऊपर जो इनकम टैक्स लगेगा दैट विल बी नॉर्मल रेट्स इन केस योर इनकम इज लेस देन 250 तो बेसिक एग्जेम्पशन आल्सो यू विल गेट एक्सेप्ट बोथ ऑफ देम बीइंग अ पार्ट ऑफ आईएफओएस नथिंग एल्स इज कॉमन तो व्हेन यू प्लेस मनी एंड विन अ बेट दैट्स कैजुअल विनिंग्स एंड व्हेन यू ट्रेन द हॉर्सेस दैट्स ओएमआरएच बोथ आर आईएफओएस बस बट कैजुअल विनिंग्स का एंड इसका फुल टैक्स ट्रीटमेंट इज डिफरेंट तो सिमिलरिटी डिफरेंस सिमिलरिटी कुछ है ही नहीं सिमिलरिटी इज आईएफओएस बाकी पूरा डिफरेंस ही है व्हाई इज कैजुअल विनिंग्स आईएफओएस बिकॉज बेटिंग कैन नेवर बी योर मेन इनकम येस और नो वो लॉजिक बताया था व्हाई इज दिस अभी इसमें तो आप ऑब्जर्व करोगे तो द पर्सन हैज कन्वर्टेड इनटू अ फुल फ्लेज्ड बिजनेस बाइंग द हॉर्स ट्रेनिंग द हॉर्स फीडिंग द हॉर्स क्लीनिंग द हॉर्स ट्रेनिंग द राइडर पार्टिसिपेशन फीस पूरा प्रॉपर बिजनेस ही हैज मेड But ultimately, how can a human being depend on an animal for livelihood? And if you do, it's your side activity. नहीं, animal husbandry तो बहुत दूर गया, अभी मैं दूसरी बात कर रहा हूं. पहले let me complete, दो मिनट के बाद में आपको पता चलेगा कि क्या होने वाला है. रोकना रे बाबा घड़ी गोदी सब बोल दे नहीं घड़ी गोदी नहीं घोड़ी गद्दी सब बोल दे सॉरी स्लिप ऑफ टंग शांति पीस और थोड़ा बाहर जाना है मतलब दीवार तोड़ देते आप बाहर बैठना मैं अंदर से लेता हूं लेक्चर सिस्टम एक आई विल गिव यू वन आइडिया विल डू वन थिंग बाजू वाले क्लासरूम में एक स्क्रीन लगा दे वेयर माई लेक्चर इज बींग लाइव टेलीकास्ट वॉट एवर आई एम डूइंग एंड वहां पे वी कीप दी एसी ऑफ यू ऑल सिट देयर मैं इधर लेक्चर देता हूं यू ऑल सिट देयर नहीं चालू लेक्चर में बीच में उठ जाएगा सर वो सर वो डॉग को भगाया तो क्या होएगा सर डॉग को आई वॉन्ट टू आस्क बिकॉज ओनली स्क्रीन होएगा तो टू वे इंटरेक्शन कैन नॉट टेक प्लेस ना हाँ रिकॉर्डेड लेक्चर जैसा हो अभी फोकस करो फर्स्ट अंडरस्टैंड द लॉजिक ऑफ वाई दिस इज कैप्ट इन आई एफ ओ एस वाई बिकॉज ह्यूमन बींग्स कैन नॉट डिपेंड ऑन एनिमल्स इज दैट क्लियर तो आईएफओएस लेकिन वाइल एनेक्टिंग द प्रोविजन एक डिफेक्ट रह गया दे हैव मेंशन हॉर्सेस डिफेक्ट है या इंटेंशनल थिंक अबाउट इट दे हैव फॉलोड व्हाट इज द मार्केट ट्रेंड यू ऑल्सो थिंक अबाउट इट ओके देयर इज अ ट्रेंड ऑफ ब्रीडिंग एंड मेकिंग हॉर्सेस रन ह्यूमन टेंडेंसी क्या है वेन एवर समवन एट अ यंग एज अचीव मतलब यंग एज कपल्ड विद एक्सपीरियंस ये एक ऐसा डेडली कॉम्बो है ना दैट दिस कैन टेक यू प्लेसेस इफ यू आर यंग यू आर इन एक्सपीरियंस्ड एंड इफ यू आर एक्सपीरियंस दैट मीन्स यू आर वेरी ओल्ड दोनों साथ में हुआ तो एंड देन यू हियर पीपल टॉकिंग अबाउट सच पीपल पता है क्या यार इतनी कम एज में ही इज हियर तो एक दिन कहां पहुंचेगा ये तो लंबी रेस का घोड़ा है हैव यू हर्ड दिस प्रोवर्ब हैव यू हर्ड पीपल स्पीकिंग दिस लाइन बट यू नेवर हियर पीपल सेइंग ये लंबी रेस का कुत्ता है ये लंबी रेस का गधा है यू नेवर हियर पीपल सेइंग दैट डू यू बिकॉज ट्रेंड नहीं सो दे मेंशनड एंड विच मीन्स एंड आई एम नॉट जोकिंग Institute has asked exam question.
एक्टिविटी ऑफ ओनिंग एंड मेंटेनिंग रेस कैमल्स. अब सुन, तेरा कैमल, गधा, घोड़ा, कुत्ता, सब नहीं, घोड़ा नहीं, घोड़ा तो इधर है, कैमल, घोड़ा, कुत्ता, चिक फाइट, चिकन फाइट, वापस बोला, घोड़ा, घोड़ा कट, कैमल, कुत्ता, बिल्ली फाइट, चिकन फाइट, हेन फाइट, और कुछ चाहिए? एनीथिंग अदर देन हॉर्सेस, घोड़ा, अदर देन घोड़ा. इस पीछे भी बिकॉज अभी आपका आंसर भी आ गया. एनीथिंग अदर देन हॉर्सेस. देखो लॉजिक क्या था हॉर्स को लिखने का, यू कैन डिपेंड ऑन एनिमल्स, बट अल्टीमेटली दे रोट हॉर्स एंड आई टोल्ड यू लॉजिक भी उसका, बिकॉज टेंडेंसी इज ऑफ हॉर्सेस. नो, वेयर डू यू सी लंबी रेस का गधा और कुत्ता? समझा क्या? एट द एंड ऑफ द डे द ओनली थिंग कॉमन बिटवीन पॉइंट ई एंड पॉइंट पॉइंट डी एंड पॉइंट ई इज बोथ आर आईएफएस. फुल टेक्स्ट ट्रीटमेंट इज डिफरेंट एंड रिमेंबर इफ दे एवर गिव यू कैमल्स और डॉग्स पीजीबी. इज दैट क्लियर? चलिए लेट्स गो अहेड. पॉइंट एफ इन द लिस्ट ऑफ इनकम्स विच आर गोइंग टू बी टैक्सेबल अंडर आईएफएस. नेक्स्ट, इफ वी आर गिविंग एमपी एमएलए का सिटिंग फीस, सिटिंग फीस इज दैट फीस दैट इज पेड टू देम टू अटेंड सेशन. पोकर सेशन नहीं रहे तुम्हारे दोस्त के साथ. विच सेशन? ऑब्वियसली एमपी विल अटेंड पार्लियामेंट सेशन एंड एमएलए विल अटेंड असेंबली का सेशन. फॉर प्रेजेंट्स दे गेट पेड. That's not salary because they are not government employees, they are public representatives. Full South Mumbai cannot sit in parliament, so South Mumbai has sent Mr. Arvind Sawant. They are representatives. Salary nahi hai, so it's not house property. It is not PGBP. Some of them have made it their business, wo alag baat hai. It is not PGBP. It is not capital gain. Bachta bhi to yehi hai. Sitting fees. MP MLA ka sitting fees is going to be taxable under IFRS. And now this is not teaching, this is revision. When the parliament or assembly is in session, so they will be away from their home. For being away from home, they are given something called daily allowance. The place from where they win election is called their constituency. Kidhar se jeeta? Matlab South Mumbai is the पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ मिस्टर अरविंद सावंत. आप समझा क्या? वाराणसी इज द कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ मोदी जी. वायनाड इन केरला इज द कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ राहुल गांधी. फ्रॉम वेयर यू विन इलेक्शंस दैट प्लेस इज कॉल्ड योर कॉन्स्टिट्यूएंसी. आप समझा? तो यू हैव टू स्पेंड मनी फॉर दोज पीपल और उसके लिए भी यू गेट पेड. आई एम नॉट टीचिंग यू, आई एम आस्किंग यू. कौन बोला? एग्जेम्प्ट के टैक्सेबल? कौन बोला? किधर बोला? कुछ भी बट लिखा है. कोई लड़का बोला होता ना तो मैं कुछ उल्टा ही बोला होता, कसम से बोल रहा हूं. बट लिखा है मतलब ऑब्वियसली दिस वोंट कम, तो दिस वोंट कम मतलब एग्जाम. जाके एग्जाम इनकम का चैप्टर का नोट्स ओपन, जाके चेक करो सेक्शन 10 में वी हैड कवर्ड दिस. अब ढूंढेगा सेक्शन 10 में किधर था, किधर था, किधर था. लेक्चर्स विल कम एंड गो, चैप्टर्स विल गो एंड कम, गो एंड कम एंड गो एंड कम, कम एंड गो, प्रोफेसर्स विल कम एंड गो. मेरे को क्या बता रहा है, मेरे को तो पता ही है. डिड आई मेक यू राइट डेली एंड कॉन्स्टिट्यूएंसी एग्जाम? लिखा ही होगा. दीज आर इंटर रिलेटेड थिंग्स. तो देयर आई टॉक अबाउट दिस, हियर आई टॉक अबाउट दैट. देयर यू डोंट नो दिस बिकॉज वी हैव नॉट टॉट, हियर यू डोंट नो दैट इवन इफ आई हैव टॉट. पॉइंट वही है, देयर यू डोंट नो दिस, हियर यू डोंट. मैं तो दोनों टाइम पे दोनों चीज करता हूं. अनफॉर्चुनेटली दोनों टाइम पे दोनों चीज आपको याद नहीं. लास्ट टाइम वॉज एक्सेप्टेबल बिकॉज वी डिड नॉट स्टडी आईएफएस. टूडे इज नॉट एक्सेप्टेबल. और सुन लो, वेरी सुन आई विल बी इन माई लास्ट लेक्चर, लेस देन अ मंथ नाउ फॉर मी
to get done with you or you to get rid of me. Portion complete, okay, you come in. So now that I obnoxious townness. So now that the portion is over, what should be my approach towards the Jap? Approach yehi hai. That today you should know person previous year definition, person previous year assessment year ka definition. Residential status. Jaise, when I said no resident hoega to, both dividends taxable, non-resident hoega to, you all said no Indian income, foreign income. Ye approach hai. Some are like, sir, that was easy, but this was not so easy. Nahin, if you revise, no, everything is easy. Likha hai sitting fees bhi? Exempt income mein? Jaake check. Is that clear? Chalo. Next. When directors in a company are paid sitting fees, this is paid to attend board meetings. Attendance ka hi paisa hai na sitting fees? Directors ke liye board meetings. In every company, directors play double role. Aila judwa. I'll tell you how. They play a role of an employee, handle the day-to-day management. Uske liye they are paid something called managerial remuneration. This is paid in the employment relation. This is taxable under section 15. That is. But saath hi saath, every director sometimes acts as an independent person also. Just goes in the board meeting to give his valuable opinion. Board meeting attend karne ke liye jo paisa milta hai, that is called what? Sitting fees. At that time, he is not treated as employee. This is being paid as an independent and this will be taxable under IFRS. So managerial remuneration will be taxable under salary and board meeting attendance ka money will be taxable under IFOS. Aap samjha kya? Next. Abhi I will be very angry. Pehle hi bata raha hu. After 13-14 matlab from 14. Kyun, what was the treatment if you forfeited till 13-14? But only if you have forfeited. So previous owner ka no effect. Current owner ka up to 13-14 less from COA. And from 14-15? So there are two things. Ek to liquidation wala part, deemed dividend, and ek this capital gain agar ho gaya na, this becomes very easy. Hello. Chale. Bas gaye. Next, if you receive something called family pension, what do you get? Family pension. When an employee retires, he gets pension. Which head that is taxable? Salary. But after the employee dies, the pension is paid to the spouse. After spouse dies, family ko no one gives pension. Other people. But right now we are talking about the spouse receiving the pension. Because this discussion also I have done in exempt income and salary. Employee ko jo payment hoga hai pension ka, that will be taxable under salary. Uncommuted fully taxable, commuted mein government employee fully exempt, non-government mein one third or half. Let's not get into that. Nahi to wapas heartbeat will become fast. Sab ka aapka aur mera. But when the spouse gets pension, the spouse never had employer-employee relationship. That can't be salary. That will be taxable here. Spouse ka family pension will be taxable here. And baki kisi ko to milta bhi. That also in government employment. Private mein to no one gets pension. Not even the employee. Government employment say you retire, you get pension salary after your death. Spouse gets pension. IFOS. And why IFOS? Dekho, this is not house property, PGBP or capital gains. It's not salary also. Kyun?
रिसीवर का नहीं था, उसके स्पाउस का था, तो स्पाउस जब मिल रहा था तो इट वॉज सैलरी, बट नाउ इट इज नॉट. तो एक्चुअल एग्जाम्पल है, माई ग्रैंड फादर वॉज इन रेलवे, आई हैव टोल्ड यू, आई एम श्योर, रिटायर्ड इन, ये जब कराया था एग्जेम्प्ट इनकम का चैप्टर, रिटायर्ड इन 1995, गॉट पेंशन फॉर टू इयर्स, सैलरी इनकम, पास्ड अवे इन 1997, 25 इयर्स, इवन टुडे माय ग्रैंड मदर इज गेटिंग फैमिली पेंशन. यू जस्ट हैव टू गिव एन ऑनलाइन लिविंग सर्टिफिकेट, मतलब स्कूल लिविंग नहीं, वो आई एम अलाइव कंटिन्यू द पेंशन, बिकॉज शी इज 80 इयर्स ओल्ड नाउ, तो ये ऑल द मोर कंपल्सरी हो जाता है दैट. अदरवाइज इफ यू डोंट, पहले तो फिजिकली शी हैड टू गो टू स्टेट बैंक, लंच टाइम है बाद में आना, बट नाउ इट इज ऑनलाइन. ओके, खाली एक थंब देना पड़ता है, आधार से डिटेल में लिंक हो जाता है, एंड शी विल गेट पेंशन, शी इज स्टिल गेटिंग पेंशन फ्रॉम इंडियन रेलवे, 25 इयर्स हो गया, एंड टिल शी इज अलाइव शी विल गेट, शी डजंट नीड अ सिंगल पेनी आउट ऑफ इट, नीड नहीं है, मिल रहा है तो क्यों नहीं लेने, सिंपल है. माई ग्रैंड फादर का टू अदर ब्रदर्स एंड बोथ इन देयर लेट 70s, वन इज ऑलमोस्ट 80, ही ऑल्सो यंगर देन माई ग्रैंड फादर, ही इज अ स्ट्रॉन्ग मोदी क्रिटिक, इफ मोदी कॉफ्स और स्नीज़ेस ऑल्सो ना, प्रधानमंत्री होके स्टेज के ऊपर चीख मारता ही, बिकॉज एक्चुअली हिज पेरेंट्स, मतलब माई ग्रेट ग्रैंड फादर एंड ऑल हिज ब्रदर्स फ्रीडम फाइटर्स. तो हिज फादर वॉज अ फ्रीडम फाइटर, हिज फादर एंड अंकल, मतलब मेरे जो ग्रेट ग्रैंड फादर की जनरेशन है, दे ऑल वर्कड अगेंस्ट ब्रिटिश गवर्नमेंट एज कांग्रेस लीडर्स विथ महात्मा गांधी, एंड वो राजस्थान में पूरा आंदोलन वो ही संभालते थे. तो देयर बैकग्राउंड इज बेसिकली कांग्रेस, दे हैव ऑलवेज बीन इन कांग्रेस, टिल राजीव जी ऑल्सो कांग्रेस वॉज वर्थ बींग, आई एम टेलिंग यू, because one of the best prime ministers the country has ever had. But that does not mean ke Arjun Tendulkar should open the batting for India. Rajiv ji ka maine tareef kiya, burai to maine kisi ka kiya hi nahi, Arjun Tendulkar ka kiya to Sachin is not going to fight with me. Ha matlab you mean to say ki Arjun Tendulkar should open the bat, tab to ek kaam karta hu, I'll take a break for few days, theek hai, I'll send my son एंड टेल हिम के तू जाके टैक्स का लेक्चर देख लेना, 3.5 इयर्स का है वो, थोड़ा थोड़ा बोल देता है, मतलब ही कैन टॉक प्रॉपर फुल सेंटेंसेस, यू वोंट बिलीव. दो दिन पहले का बात है, आई वेंट होम इन द इवनिंग एंड ही इज लाइक डैडी टेक मी फॉर अ ड्राइव, टेक मी फॉर अ ड्राइव. इवनिंग में आई डोंट प्रीफर टू गो एनीवेयर, एक तो सब जगह ट्रैफिक होता है एंड एनीवेज आई एम टू टायर्ड. ही वॉज वेरी स्टबर्न, ठीक है चल. जैसे ही गाड़ी में बैठा ही इज लाइक डैडी गणपति बाप्पा सुख करता दुख करता खेलो ना. ही लाइक्स दैट सुख करता दुखरता वाला जो आरती है ना गणपति बापा, ही लाइक्स इट. बोला खेलो ना, खेलो ना. मैं बोला खेलो ना नहीं होता है बेटा, प्ले करो. अरे मैं बोला ओ उधर पहुंचा तेरा ट्रांसलेशन, प्ले वाला खेलो. मतलब ही वॉन्टेड टू से प्ले, लेकिन हिंदी में आई वॉज टॉकिंग टू हिम नो, तो खेलो खेलो बोल रहा था, बिकॉज प्ले को हिंदी में खेलो बोलते, ही मस्ट हैव बीन टॉट समवेयर. अरे मैं बोला बाबा किधर तक पहुंच गया. And every day he sees me talking tax, doing tax. इतना tax तो उसके blood में, वो भी आके बोलेगा तो तुम पढ़ेगा उससे, तुम पढ़ेगा क्या, तुम खेलेगा उसको. And he has got एक अलग talent, ठीक है. थोड़ी देर he will spend with you, no? तो he will मतलब ऐसा कि you will want to talk to him, तू बोल, वो बोलता ही रहेगा, बोलता ही रहेगा. I tell him stop it, because your father gets paid for talking. So don't talk without reason. But he will बोलते ना वो, ही कैन कास्ट अ स्पेल, पता विद द ग्रेस ऑफ गॉड ही हैज प्रोबेबली टच वुड, ही हैज दैट टैलेंट, ही कैन डू दैट. मैं उसको भेजता, तुम पढ़ेगा, नहीं पढ़ेगा ना. तो अर्जुन तेंदुलकर कैन नॉट ओपन ना, राजीव जी वॉज अ वेरी गुड प्राइम मिनिस्टर, बट दैट डज नॉट मीन दैट वी सपोर्ट कांग्रेस टूडे. हाँ आप समझा ना, नहीं तो जो नेशनल टेलीविजन जो दूरदर्शन है ना उससे चेंज करके पोगो करना पड़ेगा. That is not possible. I hope you understand. Okay. He is Modi ji ka biggest strength in politics. Matlab, what is common between Modi ji and Rahul ji? They both motivate you to vote for BJP.
तो ही हेट्स इट. देन आई आस्क हिम, दादा है ना, यंगर देन माय ग्रैंडफादर, यंगर ग्रैंडफादर, आप पेंशन लेते हो? यू हैव इनफ रिटायरमेंट कॉर्पस, योर चिल्ड्रन आर अर्निंग, यू डोंट हैव टू पे एनीथिंग टू देम, ग्रैंड चिल्ड्रन हैव स्टार्टेड अर्निंग, यू डोंट हैव टू पे, फिर भी लेते हो? ही इज गेटिंग 30-40,000 पर मंथ. माई ग्रैंड मदर गेट्स लेस बिकॉज माई ग्रैंड फादर वॉज द एल्डेस्ट, तो सब भाई बहन का शादी में ही हैड विड्रॉन फंड्स एंड देन कुछ कॉर्पस बचा नहीं, तो ही गेट्स लेस, शी गेट्स लेस, बट द अदर टू गाइज गेट 30-40,000 पर मंथ. क्यों लेते हो? मोदी देता है ना? मोदी नहीं देता है. आई गेव माई लाइफ टू द इंडियन गवर्नमेंट. 300 रुपए की सैलरी में काम करता था मैं. ही वॉज सेकेंड ब्रदर, ग्रैंड फादर वॉज इन रेलवे. सेकेंड वन हुम आई एम टॉकिंग अबाउट, हु हेट्स मोदी, ही वॉज वर्किंग फॉर फूड इंस्पेक्शन डिपार्टमेंट. मतलब राजस्थान के किसी भी टाउन में, सिटी में, इफ हिज कार एंटर्स, तो जितना भी फूड शॉप्स है, इटरीज है, सबकी बैंड है, बिकॉज दे विल इंस्पेक्ट, और कुछ ना कुछ तो मिलता ही है. ही सेड पूरा लाइफ दिया है 300 रुपए की पगार में. एंड द यंगेस्ट वॉज अ गवर्नमेंट स्कूल टीचर. ही ऑल्सो गेट्स गवर्नमेंट स्कूल, ही ऑल्सो गेट्स पेंशन. गवर्नमेंट एम्प्लॉय पैदा, करेक्ट और नो? क्यों लेते हो? ही सेड के 300 में जिंदगी दिया है तो अभी तो लूंगा ही. ही इज गेटिंग इट इज सैलरी. हिज वाइफ विल गेट, माय ग्रैंड मदर इज गेटिंग इट इज फैमिली पेंशन दैट विल बी टैक्सेबल अंडर IFOS. इज दैट क्लियर? फैमिली पेंशन अंडर IFOS, लेकिन इस फैमिली पेंशन के सामने यू विल गेट वन डिडक्शन. मतलब फुल अमाउंट इज नॉट टैक्सेबल. द डिडक्शन इज गोइंग टू बी 1/3 ऑफ द अमाउंट रिसीव. ये कराया था मैंने, नहीं कराया था? और 15,000 पर एनम, विच एवर इज लोअर का डिडक्शन मिलेगा. 1/3 ऑफ द अमाउंट रिसीव्ड और 15,000 पर एनम, विच एवर इज लोअर. एग्जाम्पल, सपोजिंगली माई ग्रैंड मदर इज गेटिंग, गिव द डिडक्शन एंड टेल मी वॉट इज द टैक्सेबल अमाउंट फॉर द ईयर. बकवास, बकवास नहीं, राइट, सॉरी. 1,20,000, 1,20,000 का 1/3, 40 और 15, तो वॉट इज टैक्सेबल? 105. वॉट्स योर डिडक्शन? समझा क्या? 40,000 और 15,000, करेक्ट और नो? सेकेंड, सपोजिंगली माई ग्रैंड मदर हैज रिसीव 3,000 पर. नाउ प्लीज कैलकुलेट द टैक्सेबल अमाउंट. हाउ? वेरी गुड. 36 का 1/3, 12,000. 12 और 15, 12. इज दैट क्लियर? वेरी गुड. और बोलो, फैमिली पेंशन बाय रिसीव्ड बाय द फॉलोइंग केसेस. एनी पर्सन हु वॉज रिसीवर ऑफ ब्रेवरी अवार्ड, अरे परमवीर चक्र, महावीर चक्र, गैलेंट्री अवार्ड, और any officer of armed forces, who died during duty. So we are talking about the great people, Hemant Karkare, Vijay Salaskar, Ashok Kamte, Sandeep Unnikrishnan, Tukaram Omle. ऐसे मत देखो इनका टैक्स स्टेटमेंट, आई हैव टोल्ड यू, मैं मारेगा भी पकड़ के. क्या हमारे लाइक कि अभी इतने अच्छे लोग हैं तो एग्जेम्प्ट ही होएगा ना, वो लॉजिक नहीं है. सेक्शन 10 में इट इज गिवन. हाँ, समर लाइक एमपी एमएलए जब खोल के देखा तब नीचे ये भी मिल गया था. दिस इज गोइंग टू बी एग्जाम. देखो, लेट मी ऑल्सो टेल यू, दे हैव तो डाइड ओनली, तो डे वन से इट विल बी फैमिली पेंशन. दे हैर पॉसिबली अलाइव, वॉर में अच्छा परफॉर्म किया एंड गॉट द अवार्ड, अलाइव है, जिंदा है. After retirement, they get salary, they get pension, exempt in salary वाला chapter. And after death, family pension exempt. And इनका तो day one से it is family pension only, day one से it is exempt. Is that clear? Okay. तो as far as these guys are concerned, pension
और फैमिली पेंशन, बोथ आर एग्जेम्प्ट, बट इनका तो डे वन से इट विल बी फैमिली पेंशन ओनली, एग्जेम्प्ट रहेगा. इज दिस क्लियर? एंड वन डिडक्शन जो मिलता है, इज दैट ऑल्सो क्लियर एवरीवन? चलो, एनी कॉम्पेंसेशन ड्यू टू मॉडिफिकेशन इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट दिस कैन गो इन पीजीबीपी ऑल्सो, दिस कैन गो इन आईएफ ऑल्सो. कॉम्पेंसेशन रिसीव्ड ड्यू टू मॉडिफिकेशन इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट. सर ये क्या है सर? सर सुनो, supposingly you do a business contract with someone but you want to change the contract, so you have to pay compensation. So there were so many people who were refusing to pay tax on this compensation, stating that it is not a part of our day-to-day receipts. So they amended PGBP and they said it is taxable under business. And then some people started saying, sir, but I have discontinued that business only. That is precisely why all this is happening. So no problem, you have discontinued business. No problem. You still have to pay tax. If you are doing business, to pay tax under PGBP. And if you are not doing business, to pay tax under IFOS. But pay tax. Aap samjha kya? Example dete. Okay. Supposingly, I do a contract with someone. Okay. That I will work for 5 years. 5 years ke pehle, you will have to give me this much increment every year. And if I leave, तो I will give you a particular amount of compensation. Coaching के अंदर तो compensation received, मतलब contract के अंदर, if any one of the modify, supposingly organization does not refuse to increase, as decided, so the compensation can range from 20 lakh to 1 crore, based on faculty कौन है, और organization कौन है. And if faculty leaves before the committed period, तो 20 lakh या 1 crore का contract है, मतलब compensation, okay? ठीक. Supposingly organization refused to give increment. I will tell the organization now pay me compensation. So I get that compensation. It's PGBP. Because if I was working and getting it was still PGBP, no? So getting that compensation is also PGBP. ठीक है. But there are some smart people. वो क्या सोचता मालूम? इतना massive compensation मिल गया. तो वॉट एवर आई कुड गेट फ्रॉम दिस प्रोफेशन थ्रू आउट माई लाइफ वो तो मिल गया. नाउ लेट्स लीव एंड स्टार्ट समथिंग एल्स. इतने बड़े कॉम्पेंसेशन से तो आई कैन स्टार्ट वन डेयरी ऑल्सो. दूध का सीधा बिजनेस चालू करूंगा, दैट विल ऑल्सो गिव मी. करना क्या है? मॉर्निंग 2-3 आवर्स का बिजनेस है एंड कंपनी विल गिव मी एट अ फिक्स प्राइस एंड आई हैव टू सेल इट एट अ फिक्स प्राइस. फिक्स मार्जिन, फिक्स कस्टमर्स, नो हेडेक. आपको क्या लगता है छोटा बिजनेस है? मिल्क वाला, डेयरी वाला बिजनेस इज मैसिव. And if you have your own cows, so nothing like that. So, मैं बोलता हूँ कि छोड़ो, अभी मैं teaching ही बंद कर देता हूँ. Now that I have got my compensation, let me stop teaching. Okay? तो मैं AO को जाके बोलता हूँ, sir, I have stopped teaching. Now no PGBP, no problem. IFOS. But tax तो लगेगा. Whether you show it under PGBP or you show it under IFOS, if you are getting compensation due to change or modification of terms of employment, so it will be taxable for the receiver. Receiver has to pay tax. Business is on to under business, off to under IFOS, but tax to lagega. Are we clear? Very good. Next, rent of open vacant plot of land. You are earning rent. This is not salary. Not capital gains. You are not selling, you are earning rent. This is not house property. Rent? Matlab, it is not salary, house property and capital gains. Confusion is between? So both are possible. Let's be clear. Is it possible that you are giving this land on rent regularly? So PGBP. Sometimes, to IFOS. रेगुलरली दिया तो पीजीबीपी, समटाइम्स दिया तो आइए खत्म.
And did I tell you today only, and I don't mind repeating, that between PGBP and IFOS, it does not make any difference. Total income will remain same. Samjha? Chali. Next, in case of composite rent, slap the person sitting next to you very tight and very hard. And if you are soft that I am, then I will come and teach both of you all. Chahiye aapko ye sab? Nahi? Answer do. Composite rent. When building plus other assets are given on rent. Building is there, but saath mein other assets are also. Answer dena. Expression nahi. Answer. You go and check whether the two amounts are separable or not separable. Chali. If they are separable, so can I say building ka and other assets ka rent can be separated? So we will tax them separately. But if they are not separable, so one amount will go in your income. Separable ka baat karo. Building ka rent will go where? Other assets ka. Regularly karoge to 28, otherwise I have. Both possible. Correct? And when not separable, jaise hotel, are it is building plus all the other facilities, no? And one tariff, it cannot be separated. You can't tell the hotel guy, chale, palang nikal de, TV, AC nikal de, I want only place. Nahi? To bolo. House property? No. House property to pakka no. क्योंकि ओनली बिल्डिंग का रेंट कैन कम योर अदर एसेट्स कैन नॉट कम तो फिर इफ यू डू इट रेगुलरली होटल है तो पीजीपीपी इफ यू हैव अ बंगलो इन लोनावला विच यू आर गिविंग ऑन रेंट समटाइम्स कंपोजिट रेंट वी हैव स्टडीड दिस हैव वी चल एम इफ यू हैव रिसीव्ड इंटरेस्ट ऑन कॉम्पेंसेशन or enhanced compensation. Whenever there is compulsory acquisition of your property, you will get compensation. Compensation will be taxable in which head of income? In which year this compensation, first compensation will be taxable? First installment. If you are unhappy, you file a court case, you will get enhanced compensation. Which head it will be taxable? Capital gains. Which year? Final order. Correct? So I am not teaching you tax treatment of compensation or enhanced compensation. Aapki goti open please. If the compensation or the enhanced compensation is not given, not paid, not received by you on time, so you will get interest. Correct? Iske bare mein I am telling you three things. Three things I am telling you about the interest. If you are ever woken up in the middle of your sleep and aapke muh pe sab pani and light maar ke somebody is doing interrogation, bol tere ko interest on compensation ke bare mein kya pata hai? Bata tere ko kya pata hai? Say these three things, you will be left alone. Teen cheez. The three magical things about interest on compensation. First, interest will always be taxable under IFRS. तो कॉम्पेंसेशन इज टैक्सेबल इन एनहेंस कॉम्पेंसेशन इंटरेस्ट आईएफएस इंटरेस्ट विल ऑलवेज बी टैक्सेबल इन द ईयर ऑफ रिसीट इररिस्पेक्टिव ऑफ द ईयर टू विच इट परटेन्स आई विल एक्सप्लेन सपोजिंगली यू आर गेटिंग 5 लाख इंटरेस्ट फॉर 10 इयर्स का डील है दैट मीन्स कैन आई से हर साल का 50-50-50-50-50 If you offer every year 50-50-50-50-50-50, so smaller rate of tax will apply. But full 5 lakh will be taxable together, so higher rate of tax will apply. So assessee shana. Assessee says, sir, I follow accrual method. So I will offer 50-50-50-50 in each of those 10 years. Usse kya hoga? Assessing officer will have to reopen the file of those 10 years. Add 50 in all. Recompute income by adding 50. Recompute tax, that much effort for one assessee. Agar ek assessee ka 10 files will be opened, so 1000 assessees ka 10,000 files will be opened. And AO will just keep on doing past work to future ka kya? So suno assessee,
whatever be your method of accounting, this will be taxable in. For other incomes, you can follow accrual or cash or whatever you want, but this interest will be taxable in year of receipt. Matlab full 5 lakh will be taxable in the year when you get it. But assessee ke saath galat ho raha hai. Don't you think so? Instead of paying full 5 lakh ke upar at one time tax, thoda, he must have paid tax or he could have paid tax. So, phir less tax aata na. So, chinta mat kar. Our burden is also getting reduced. We don't have to open so many files. So, badle mein we are giving you a gift. Iske saamne we will give you a flat 50% ka deduction. Yaad hai? Enhanced compensation ke saamne we get litigation expenses. Correct? Correct? Here we get flat 50% deduction. Matlab if you get 5 lakhs, you pay tax on 250. You get 10 lakhs, you pay tax on 5 lakhs. You get 20 lakhs, you pay tax on 10 lakhs. You get 1 crore, you pay tax on 50 lakhs. You get 4 lakhs to. Samjha? So 50% deduction. 4 lakh mein se 2 lakh ka deduction diya, to 2 lakh is taxable under IFOS in the year of. So 3 things you should know about interest on compensation. You are sorted. Kya 3 things? Always taxable in the year of receipt. Always under IFOS. And always you will get a flat 50. If you know these 3 things, so you are done. You are sorted, bro. Ho gaya kaam. Done. Clear hai. Everyone, Devio and Sajjan. Congratulations, badhai ho, abhinandanam. Yeah, you must be like, ke, sir, nahi. Marathi mein abhinandan bolte. But Malayalam mein abhinandanam bolte. South Indians are also watching these lectures. Haan, reason bhi pata hai aapko. Incomes which are specifically covered under IFRS. Khatam, tata, bye bye, goodbye. Now, gift is the only income jiska discussion is not done. If you observe, iska discussion is done. Iska discussion is, check karo na. Sabka discussion is done. Isme what deduction you get. Failed property transaction udhari kar liya hai capital gain mein, isme there is no discussion. Otherwise, daily allowance, constituency allowance, sitting fees, in dono mein the only thing common is both are IFRS, otherwise full tax treatment is different. Dividend ka including dividend, everything is discussed. Abhi gift is to be discussed in detail, lekin remaining chapter is not yet over. Pehle we will finish the rest of the chapter, then we will commence gift. Kyunki gift commence ho gaya, matlab you can say half chapter is over. But half chapter till now is not over. Because gift ko chhod ke, I go to section 57, which says, we will give you deductions from your income from other sources. Do we get deductions against our specific income? Salary mein deduction milta hai kya? क्या मिलता है? स्टैंडर्ड डिडक्शन ऑफ 50,000 एंटरटेनमेंट अलाउंस फॉर गवर्नमेंट एम्प्लॉइज, प्रोफेशनल टैक्स पेड इफ पेड फॉर एवरीवन, हाउस प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट एंड 30%. ओके, पीजीबीपी लॉल 30 से 37(1) वाज अलाउड डिडक्शन ओनली. Capital gain mein kauwa kauwi transfer expense. IFOS mein bhi we will give you deduction. And this will show you how IFOS and PGBP are on same only. Khali dikhane ke liye that you do regular to you put in PGBP, sometimes to you put in. Dekho kya diya. First, if you have received a family pension, to 1/3 or 15,000, whichever is lower. 1/3 of the amount received, 15,000 per annum. Actually, main na, ye diya 57 mein hai. But is this directly related and connected with that income? So, isliye uske andar I discussed it. It is given here. Chaliye. We will also give you a flat 50% deduction. Enhanced nahi, dono. Interest on compensation and enhanced compensation. Given in 57 but directly connected, so wahan pe kiya. Next, if you are earning dividend income ya mutual fund profits, actually main kya pata hai, once upon a time to they were exempt, kyunki company pays DDT, mutual fund pays IDT, now have they become taxable, to iske samne we will give you deduction, but we will give you deduction only and only of your interest expense, no other expense.
कैसे होएगा इंटरेस्ट, यूज योर ब्रेन एंड अंडरस्टैंड. व्हेन डू यू अर्न डिविडेंड और म्यूचुअल फंड प्रॉफिट्स, पहले वो बोलो. व्हेन डू यू अर्न डिविडेंड, ऐसे चलते फिरते समवन कम्स ए लेना डिविडेंड, व्हेन यू हैव शेयर्स और म्यूचुअल फंड यूनिट्स. तो फॉर बाइंग दो शेयर्स एंड यूनिट्स पैसा. अभी एक बार मिरर में देखो पैसा. तो गेस करो वेर यू गॉट मनी फ्रॉम टू गेट दोज शेयर्स और यूनिट्स. लोन लिया, शेयर्स, इनकम डिविडेंड और म्यूचुअल फंड प्रॉफिट्स. मतलब कंपनी का डिविडेंड के म्यूचुअल फंड का डिविडेंड. एंड सामने वी विल पे लोन का एक्सपेंस, दैट इज इंटरेस्ट, एंड ओनली दैट विल बी अलाउड एज अ क्लैरिफिकेशन. इफ यू आर पेइंग एनी बैंक कलेक्शन चार्जेस, सपोजिंगली आप बहुत बड़ा ही बिग बुल है झुनझुन वाला, यू हैव कैप्ट अ मैनेजर के ब्रो सब जगह से जाके मेरा डिविडेंड कलेक्ट करके लाने का सैलरी दे रहा है, उसका सैलरी विल नॉट बी अलाउड. ओनली यू ओपन एन ऑफिस खाली हिसाब किताब रखने के लिए, उसका रेंट इलेक्ट्रिसिटी विल नॉट बी अलाउड. ओनली इंटरेस्ट, डिविडेंड इनकम के सामने ओनली इंटरेस्ट, एंड वो भी मैक्सिमम 20% ऑफ द इनकम. मतलब एक एग्जांपल लेता हूं, डिविडेंड इज 1 लाख, ठीक है, इंटरेस्ट दैट यू हैव इनकर्ड इज 15,000 एंड ऑफिस एक्सपेंसेस 8,000. डिविडेंड इज 1 लाख, इंटरेस्ट 15,000, ऑफिस एक्सपेंसेस 8,000, तो टैक्सेबल कितना? ट्वेंटी थ्री का एक्सपेंस रेस्ट्रिक्टेड टू 20%, नो, तो 20,000 का एक्सपेंस अलाउड, नो, नो, दिस इज नॉट अलाउड, दिस इज अलाउड विद इन 20, देयरफॉर 85. समझे क्या? इन दिस सेम एग्जांपल, व्हाट इफ योर इंटरेस्ट वॉज 22,000, क्योंकि ये तो नॉट अलाउड है, दैट तो वी ऑलरेडी नो, ये अलाउड है, तो 78, नहीं सर 80, क्योंकि मैक्सिमम 20, मैक्सिमम 20% एंड ओनली इंटरेस्ट विल बी अलाउड अगेंस्ट द डिविडेंड एंड म्यूचुअल फंड प्रॉफिट्स. Is that clear? Shall we? Next. Mast hai. This is why IFOS is same as PGPP. Idhar marunga to mera laptop pe hi lagega na. This is why IFOS is same as PGPP. लेकिन 30, 31, 32, 37, 1 हमको याद, ट्राई कर एक एक कर 30 रिपेयर बक इनकम्प्लीट है, रॉन्ग नहीं, ओनली बिल्डिंग का रिपेयर रॉन्ग, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस रबिश. और है तो वही तो पूछ रहा हूं, इंश्योरेंस प्रीमियम है, रिपेयर्स है, रिपेयर्स में मेंटेनेंस आ गया, और बोलो तीन और है ना, लाख लो और हाँ, ये तो तीनों साथ में आता है अमर अकबर एंथन. रेंट, रेट्स, टैक्सेस, रिपेयर्स एंड इंश्योरेंस ऑफ बिल्डिंग, देयर इट वाज यूज्ड फॉर बिजनेस, हियर इट इज यूज्ड फॉर आईएफएस. एक बात बताओ, सबलेटिंग इज कवर्ड, तो यू टेक देन ओनली यू गिव, नो, यू गेट ऑफ 10,000 लेकिन यू पेड ऑल्सो नो 8, तो 10,000 के सबलेटिंग रेंट के सामने 8,000 का पेड टू द मेन टेनेंट अलाउड एज अ डिडक्शन. आप समझा? 31 रिपेयर्स एंड इंश्योरेंस ऑफ प्लांट एंड मशीनरी. यू रिमेंबर अदर एसेट्स का रेंट वी आर कवरिंग हियर, तो उसका रिपेयर्स मेंटेनेंस भी लगेगा ना. That 32 is it possible के ये सब asset that we have given on rent जिसपे we are earning IFOS, supposingly I have given one car on rent, purchase करके दिया, तो rent that I am earning I am showing under IFOS, तो सामने car का depreciation I will take. आप समझे? If I take car on rent and give on rent तो rent के सामने rent, but if I purchase and give तो depreciation का deduction है. And सबसे best 37 All expenses incurred for earning their business income your IFOS allowed as a deduction. Hashtag swag. Thug line. Samjha? Which makes this absolutely same as PGBP. What is allowed there is allowed here. But yahan pe do teen extra hai bas. Is that clear? Everyone? Chaliye.
Likewise, we have also been given section 58, expenses which are disallowed. मतलब इनका डिडक्शन नहीं मिलेगा. वर देर सम डिसअलाउंसेस इन पीजीबीपी 37(2)(b) से लगाकर 43(b) तक. चलिए, फर्स्ट एनी एक्सपेंस दैट यू इनकर फॉर कैजुअल विनिंग्स. तो ऊपर ही बोल दिया ना, नो डिडक्शन ऑफ एक्सपेंस. यू वॉन्ट ओनली कैजुअल विनिंग्स. ओ एम आर एच इज नॉट कैजुअल विनिंग्स. वॉट इज द ओनली सिमिलैरिटी बिटवीन ओ एम आर एच एंड क्या ये, अदरवाइज देर इज नो सिमिलैरिटी. तो एनी एक्सपेंस इनकर्ड फॉर कैजुअल विनिंग्स. चलिए अब मस्त बोलो, सुनो. 40 स्मॉल ए, टीडीएस नॉट डिडक्टेड, 30% इफ द पे इज रेसिडेंट, 100% इफ द पे इज नॉन रेसिडेंट. 40A(2), ऑल दीज एक्सपेंसिस जिसका डिडक्शन यू आर टेकिंग, इफ यू हैव मेड पेमेंट टू रिलेटिव एंड इट इज मोर देन द मार्केट प्राइस, तो एक्सेस विल गेट डिसअलाउड. 40A(3), कैश एक्सपेंडिचर एक्सीडिंग रुपीज 10,000 विल बी डिसअलाउड. एंड 43B, सर्टन डिडक्शन ओनली ऑन पेमेंट बेसिस, ए वन पेड अप टू द ड्यू डेट ऑफ रिटर्न फाइलिंग, तो डिसअलाउड. पूरा PG(3). IFOS effectively ends up becoming almost the same as PG(3). आप समझे? Computational principles are same. In one line I can tell you, when you have doubt between PGBP and IFOS for a particular income, don't waste the time, write it anywhere. It won't change the total income or the tax of the SAC. It will only be a classification. आप समझे क्या? मेरा speculation का futures ट्रेडिंग इन स्टॉक मार्केट लॉस था. डोंट इवन आस्क व्हाट इज फ्यूचर्स ट्रेडिंग बिकॉज आई डोंट रेकमेंड इट टू एनीवन. ओके, राकेश झुंझुनवाला जी का एक का 30 सेकंड का रील सरफेस्ड समवेयर ऑन व्हाट्सएप का स्टोरी व्हेन ही वाज अलाइव. ऑफकोर्स ही वाज शेयरिंग इनसाइट्स ऑन द स्टॉक मार्केट. ही सेड दैट sometimes there is no funda and people are mental. It is only called fundamental analysis of stocks. He said, log mujhe aake bolte hain ke Rakesh ji, you are doing trading, you are doing satta, you are doing betting on stocks and advising us not to do it. He said, daddy cigarette peete the lekin mere ko na bolte the. If you ask me, he said it, if you ask me that सर यू आर डूइंग फ्यूचर ट्रेडिंग बट यू आर टेलिंग मी नॉट टू डू इट, तो सेम एनालॉजी वो अप्लाई होती है. बाय द वे आई हैव स्टॉप्ड डूइंग इट ऑल टुगेदर, क्योंकि जितना कैश मार्केट में कमाया वो फ्यूचर्स में उसका डबल. फ्यूचर्स ट्रेडिंग वापस क्या, फर्स्ट 3-4 months तो इट विल गिव यू इतना पैसा, ऐसा लगेगा कि आई कैन लीव एवरीथिंग एंड डू दिस. फर्स्ट 3 months यू अर्न एंड नेक्स्ट 3 months यू लूज उसका 10 times. तो सुनो, I had futures का losses. I adjusted it against my PGBP income. मेरा tax liability तो कम हो, कम से कम loss हुआ था. And I filed my return. फिर insurance वाला जो agent था, he said that company अगर देखेगी this drastic fall in your taxable business income as per income tax return, तो your policy claim may, मतलब your policy may get rejected. I was applying for a new policy. But I said this is not from my profession. No, ये तो दूसरा activity था. बोला इसको कुछ अलग से दिखा सकते हैं. वो मैंने उसको एक्सेल में, उतना गवार लोग है बोलो, एक्सेल में से आई रिमूव्ड इट फ्रॉम पीजीबीपी, पुट इट अंडर आईएफओएस लॉस, खाली दिखाने के लिए इन दैट एक्सेल शीट विच आई गिव टू द इंश्योरेंस कंपनी. इनकम टैक्स में आई हैव टेकन दैट एडजस्टमेंट अगेंस्ट माई बिजनेस ओनली. ओके, एंड इंश्योरेंस कंपनी मुझे क्वेश्चन नहीं कर सकती है बिकॉज मेरी मर्जी. Never leave any doubt in your mind about PGBP and IFRS. हाँ, once in a while problem हो सकता है. For example, the case that I spoke about right now. If your losses under business note, you can adjust against current year profits or you can carry forward for 8 years. But if your losses under IFOS, you can adjust against current year profits, but you can't carry forward. तो मैंने क्या क्या पता? Business income में full profit of coaching, CA practice. कैपिटल गेन्स विच एवर शेयर सोल्ड एंड मेड प्रॉफिट. IFOS का लॉस एडजस्ट अगेंस्ट बिजनेस का प्रॉफिट. तो टोटल इनकम एज पर दैट एक्सेल शीट
एंड टोटल इनकम एज पर माय इनकम टैक्स रिटर्न इज सेम, लेकिन बिजनेस का फिगर डिस्टिंक्टली दिखना चाहिए बिफोर द लॉसेस, ऐसा उस एजेंट का क्राइटेरिया, ऐसा ठीक है चलेगा। एंड नो वेयर एनी वन कैन ब्लेम मी अर्से कि ये कुछ भी रॉन्ग किया या कुछ भी सेटिंग किया, ट्रेक होना चाहिए आपके पास, ओके। और इसके लिए यू हैव टू डू आर्टिकल शिप, बिकॉज क्लासरूम कैन टीच यू द प्रोविजन, ये लॉ है, ये अलाउड एक्सपेंस है, ये डिसअलाउड एक्सपेंस है, बट आर्टिकल शिप विल टीच यू हाउ टू बी स्ट्रीट स्मार्ट इफ यू टेक इट सीरियसली। ऑफकोर्स आर्टिकल शिप शुड ऑलवेज बी डन एक ऐसे फर्म में विच इज मीडियम इनफ टू गिव यू एक्सपोजर टू वर्क, बट स्मॉल इनफ टू गिव यू लिटिल फ्लेक्सिबिलिटी, बिकॉज इफ एक्सेसिवली बिग फर्म्स को जो टारगेट करता है उसको फिर पढ़ने नहीं मिलता, एंड एग्जैक्टली दोज गाइज हू गिव मल्टीपल अटेम्प्ट्स लेटर बिकॉज पढ़ाई किया ही नहीं। वन मंथ टू मंथ का हॉलीडे में सीए फाइनल कैन नॉट बी स्टडी। एनीबडी हु इज गिविंग टू गिव यू विलिंग टू गिव यू प्रॉपर हॉलीडे एंड अलाउड और विलिंग टू बी अ लिटल फ्लेक्सिबल एटलीस्ट विथ योर वीकेंड सो दैट यू ऑल कैन स्टडी, या एटलीस्ट मॉर्निंग में आराम से आओ पढ़ के, या इवनिंग कुछ तो स्लॉट दो, मॉर्निंग में मेरे को लेट आने दो, या इवनिंग में मेरे को जल्दी जाने दो, या वीकेंड छोड़ दो, कुछ तो। देर आर सम फॉर्म्स हु डोंट अलाउ एनी। स्टूडेंट बोलते फिर नो प्रॉब्लम, अभी आजकल का ट्रेंड हो गया ना बैकअप, बैकअप बैकअप भी देखने के लिए ना वीडियो ओपन करना पड़ता है, उसके लिए टू कम होम फ्रॉम ऑफिस, ओके। तो सम फर्म्स आर वेरी वेरी रिजिड, बट दे आर गिविंग यू अदर बेनिफिट। चॉइस ऑफ फर्म बेसिकली इज बिग इनफ टू गिव यू सब टाइप का वर्क एंड स्मॉल इनफ टू गिव यू फ्लेक्सिबिलिटी। इनफैक्ट जो मिडल वाला जो जो मेन टारगेट है ना, उससे थोड़ा नीचे में आओगे ना, तो देर इज वन मोर बेनिफिट दैट देर विल बी लेस स्टाफ इन दैट फॉर्म। सो इनकम टैक्स का काम आया, यू आर द स्टाफ, जीएसटी ऑल्सो यू आर द स्टाफ, कंपनी लॉ मैटर्स यू आर द स्टाफ, बिकॉज दे हैव लिमिटेड मैन पावर, दे मेक 1% डू एवरीथिंग। एक्सेसिवली बिग फर्म्स नो स्पेशलाइजेशन कितना पता, डायरेक्ट एक तो टैक्स डिपार्टमेंट ऑडिट, टैक्स में डायरेक्ट टैक्स में इंडिविजुअल टैक्स, कंपनी टैक्स, इंडिविजुअल में दोज़ हु आर नॉन रेसिडेंट उनका इंडिविजुअल टैक्स, दोज़ हु आर रेसिडेंट, यू विल गेट दैट लिमिटेड एरिया एंड पूरा आर्टिकल सिर्फ उसमें ही निकालेंगे। बिग फर्म्स का ये प्रॉब्लम, इफ यू इंटेंड टू हैव योर ओन प्रैक्टिस देन यू नीड टू लर्न एवरीथिंग। तो मिडल एंड बिलो मिडल, एकदम लो में नहीं जाना, वो डोंट हैव वर्क ओनली, नहीं तो जेरोक्स का वर्क भी आपका ही वर्क होगा, एंड यू विल बी हैप्पी, बोला ये एक अकेला काम है जो मेरे को आता है, बट दैट इज नॉट वॉट यू हैव गॉन टू लर्न ओवर देयर, दैट इज द क्राइटेरिया। क्या आर्टिकलशिप का मेंटोरिंग एंड ट्रेनिंग के लिए यू हैव टू फर्स्ट क्लियर इंटरमीडिएट, आई हैव गॉट, मेरे पास तो क्या है, यू टेल मी के वॉट इज योर चॉइस, ठीक है सर मेरे को एक्सेसिवली बड़े फॉर्म में जाना है, 2 साल के बाद आई विल चेंज द फॉर्म, बट आई वॉन्ट टू लर्न दैट ओनली, आई हैव दोज ओपनिंग्स ऑल्सो। एकदम लो प्रोप्राइटर जिसकी ऑफिस में ही एंड यू ओनली 2 पीपल आर वर्किंग, आई हैव दैट डिमांड ऑल्सो, मिडल वाला भी डिमांड, यू टेल मी सर मेरे को इस पर्टिकुलर जगह जाना है, आई विल सेंड, वेदर पोस्ट इंटर आर्टिकलशिप और पोस्ट सीए जॉब, आई हैव गॉट ऑल अवेलेबल ऑप्शंस। आपको किधर जाना, ऑफकोर्स पोस्ट सीए का जो रिक्रूटमेंट होता है ना, इफ आई रिक्रूट समवन ओवर देयर एंड दैट पर्सन कंप्लीट्स द प्रोबेशन पीरियड ऑफ द 6 मंथ्स का जो ट्रायल पीरियड होता है, तब तो बिग ऑर्गेनाइजेशन पे अस ऑल्सो, आई विल बी ऑनेस्ट, बट आर्टिकलशिप में देर इज नथिंग कॉल्ड प्रोबेशन। वो बेचारा आर्टिकलशिप का पगार ही कितना होता है कि आर्टिकल्स में बेसिकली इट इज द सीएस एंड द प्रोफेसर्स हु आर वर्किंग इन कोऑर्डिनेशन फॉर द बेटरमेंट ऑफ द फ्यूचर ऑफ द प्रोफेशन। आर्टिकलशिप में देर इज नो शेयर दैट द कंपनी कैन पे, क्योंकि वो छोटे लेवल का जॉब है, छोटे लेवल का रिक्रूटमेंट, ओके बस स्टूडेंट का बेनिफिट हो रहा है ना, दैट्स द ओनली ग्रीड। जॉब में आई एम ऑनेस्टली सेइंग नो, अगर जॉब किसी को दिलवाया नॉट फ्रॉम द पर्सन हु गॉट द जॉब बट द कंपनी हु गॉट द मैन पावर, दे पे मैन पावर रिक्रूटमेंट एजेंसीज अर्न क्रोर्स ऑफ रुपीज व्हेन द एम्प्लॉयज कंप्लीट देयर प्रोबेशन पीरियड। आप समझे क्या, ओके तो एनीबडी लुकिंग फॉर एनी काइंड ऑफ आर्टिकलशिप सपोर्ट और एनीथिंग, अपने पास सब फैसिलिटी है। आप ज्योग्राफिकल लोकेशन बोलो, आप समवन का ये क्राइटेरिया के सर नहीं कम से कम 10 हो गया, कम से कम 10 से 15 हजार का स्टाइपेंड देगा तो ही आई विल जॉब। काम कुछ नहीं सर, वो बोलेगा कि आके झाड़ू निकालो, मैं निकालूं, पैसा देना सर।
I have such options also available. You have to decide what you. So we'll keep discussion on that some other day. But ये सब street smart बनने की चीज़ है ना. A medium या medium से नीचे वाला, जो एकदम top level वाला form है ना, उसे legal, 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 compliance, compliance. Heavy word थोड़े MBA वाले दो चार फेंक के मारेंगे. Technically they will not help you. जुगाड़ वाला काम, setting वाला काम, you won't learn in the big firms. Never. Okay? Because that boss will do jugaad and not teach you. He also does, that is why he's big. But he'll not teach you. He'll not openly speak about it. And chote firm mein toh kya hai? Office hi itna chota hai, ke boss is doing jugaad with someone on the phone. You can clearly hear. And hamare jo chote firm ke jo boss the na, unka toh ek fix tha. One line he will speak no. 10 words in that line. Toh 6 will be minimum abuses. Minimum 6. The moment he used to come back from income tax office, yeah, sales tax, us time pe there was no GST. Saleh sab dash, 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 beep, beep, beep. Kam se kam, when his frustration used to get over, no, tabhi he used to calm down. He was my father's friend. Starting mein, he abused 2-3 bar. I was very angry. Main bataya tha iske bare mein. I was very angry. I came home and I told him, ye bola kya? I told my father. He is your friend, no, that is why he did not say anything. मेरे को भी आता है जो जो वो बोल रहे थे. मैं बोलेगा अभी. I also have a patience का limit है मेरा भी. मैं भी बोलेगा. My father said, तू छोड़ ना यार. He is like that only. They both were pursuing CA together. राजस्थान से मुंबई आके. Hostel में साथ में रहते थे. My father exactly said के एक sentence में minimum इतना बोलता है ना. Because पहले से मालूम था ना. But I was very angry and upset. फिर 6 months after my articleship started, one more inter का attempt took place. His daughter cleared CA inter. She joined the same firm as an article. ठीक है? The moment her father stepped out of office, she used to download online games. अच्छा, मुकेश अंबानी type का Jio नहीं था उस time पे. Monthly fixed MB मिलता था. And the moment you cross, तो एक एक महीने का 5,000, 7,000, 7,000 रुपया फोन का बिल आया, 8,000 रुपया, 9,000 रुपया. One month it came 15,000. He was very angry. बोला कौन यूज करता है इंटरनेट, कौन यूज करता है इन हिज ओन स्टाइल. ये वाला हम तो किया नहीं, हम क्यों बोलेगा. एंड टेलिंग अ फादर दैट इट इज योर डॉटर, पागल है क्या हम लोग. यू सॉर्ट इट आउट ब्रो, हम क्या करें, लगाओ सीसीटीवी, हमारा प्रॉब्लम थोड़ी है. यू हैव प्रूफ देन यू टॉक टू मी. कुछ बोला ही नहीं हम. एंड साइलेंस वॉज द बेस्ट वेपन एट दैट टाइम. ही वॉज वेरी स्मार्ट. देन वॉट ही डिड वॉज ही डिडंट स्पीक एनीथिंग फॉर सम टाइम. शी तो कंटिन्यूड. And then every time he was leaving the office, who is sitting in office, he kept on noting. Apne some personal notes. Then when the statement came, kis date ko kis time se kis time tak kaun sa website surfing hua tha. Kyunki there were massive internet charges, no? To wo log pura statement dete the MTNL wale. Ki kisne use kiya. He found out. He came to know. Tu sali dash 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 mere ko barbaad karne ke liye office aati hai. तू मेरे को बर्बाद करने के लिए ऑफिस आती है, मत आना ऑफिस. दैट डे इट नो लॉन्गर, ये मेरे लिए उस दिन से इट बिकेम एक एंटरटेन वाली बात हो गई. इट वॉज नो लॉन्गर एन एंगर. मतलब अब एक पता होता ना कि ये ऐसा ही है, यू टेक इट इन द फनी मैनर. ओके. एंड सिंस देन एवरी टाइम ही यूज टू लीव ऑफिस, ऑल दी अदर जो छोटे मोटे हम लोग दो चार आर्टिकल थे, वो एक दूसरे को वी यूज टू इमिटेट हिम एंड कॉल इच अदर. ए इधर है ना, डैश डैश डैश. एक ऑफिस में बात, इमेजिन अ सीएफओ मैन, एवरीवन इज टॉकिंग टू एवरीवन लाइक दैट. इमेजिन करो. बट सच फन इज पॉसिबल ओनली इन उस लेवल का फर्म. जिस लेवल का फर्म वो है ना, वहां पे यू कैंट टॉक इन वर्ड्स लाइक दिस. ऑफकोर्स तो हर चीज का अपना अपना एक फन है. स्ट्रीट स्मार्ट होना इज ऑल्सो एज इंपॉर्टेंट एज लर्निंग दिस लॉ. समथिंग एज सिंपल एज मेरा पीजीबीपी का लॉस, पीजीबीपी में ही सेट ऑफ करके आई वॉज शोइंग नेट इनकम, उसको नीचे डाल दिया, स्टिल माई नेट इनकम रिमेन सेम बट माई पीजीबीपी का इनकम इज रिफ्लेक्टिंग प्रॉपर. एजेंट क्या बोला, इंश्योरेंस कंपनी विल सी हाउ मच यू आर शोइंग इन बिजनेस. वो अगर बराबर दिखाया ना तो योर पॉलिसी विल बी एक्सेप्टेड, अदरवाइज इट विल बी रिजेक्टेड. ठीक है, अपने को क्या. अंडरस्टूड, कॉन्ग्रेचुलेशन, दैट वॉज योर फर्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर. एक काम करते हैं, सर्व कर लेते हैं. इफ वी हैव एनी क्वेश्चन विद रिस्पेक्ट टू दिस पार्ट, तो लेट्स कंप्लीट. IFOS is starting on what page?
ये सब तो गिफ्ट के क्वेश्चंस है, 125, 26, ये सब गिफ्ट का क्वेश्चंस है. गिफ्ट एज आई टोल्ड यू नो इज द बिगेस्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर. ऑल दिस इज गिफ्ट. हाँ, यहां से शुरू हो रहा है. 137 क्वेश्चन नंबर 137 पेज नंबर 157 क्वेश्चन नंबर 137 पेज नंबर 157. Yes, please. X Limited has distributed asset of 700 lakhs to its shareholders. The company has accumulated profits over 500 lakhs. Discuss the tax consequences. What is the fair market value of the asset distributed? 700. But will we treat 700 as deemed dividend? No. No, restricted to free reserves. 500. Bonus ka kuch bola nahi hai, toh 500 is going to be deemed dividend. Do you realize how simple it becomes? Here there is no liquidation, no. So, ye A aayega. And इसी क्वेश्चन में इफ यू एड लिक्विडेशन तो इट विल बिकम सी. अदर देन दैट देयर इज नो डिफरेंस. ठीक है, चलिए क्वेश्चन 138. कंसीडर द फॉलोइंग डेटा. शेयर कैपिटल 500 लाख, इंक्लूड बोनस शेयर ऑफ 100 लाख, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 600 लाख, जनरल रिजर्व 200 लाख. द कंपनी हैज डिस्ट्रीब्यूटेड डिबेंचर्स ऑफ 1200 लाख टू ईच शेयर होल्डर. टू शेयर होल्डर ईच नहीं, ईच बोले नहीं, तो सबको कहां से लाके देगा? टू शेयर होल्डर्स. Discuss tax implication. What is the debenture? Suno, this time asset is not given. But in lieu of dividend, indirectly, chupke se, we have given debenture 222. B, aada hai, B, B. What is the value of the debentures? 1200. Will that 1200 be treated as deemed dividend? No, free reserves. Free reserves, kaun sa kaun sa hai? Is PNL a free reserve? General reserve? So 800? Nahin. यहां पे बोनस आएगा. ओनली इन 222 ही देयर इज नो बोनस. तो यहां पे 900 लाख विल बी योर डीम्ड डिविडेंड. समझा क्या? चलिए क्वेश्चन 139. एक्स प्राइवेट लिमिटेड गिव्स अ लोन ऑफ 5 लाख टू शेयरहोल्डर मिस्टर एक्स होल्डिंग 12% वोटिंग पावर इन द कंपनी. द कंपनी हैज एक्युमुलेटेड प्रॉफिट्स ऑफ 7 लाख. बिसाइड्स दिस शेयर कैपिटल ऑफ द कंपनी इज 10 लाख इंक्लूडिंग बोनस शेयर 1 लाख. The loan is refunded by the shareholders after 5 days. Discuss. First of all, which deemed dividend are we talking about? 222? A. Is he a beneficial shareholder? 12% is 10 or more. What is the amount of loan he has received? 5 lakh. Normally, that is only deemed dividend. Ek bar check kar lene ka. How much are the free reserves? Accumulated profit 7 lakh. Including bonus of 1 lakh? No! 222 A ke liye bonus is not included. तो 7 ही देखेंगे. एबीसीडी में इंक्लूड बोनस, ई में डोंट इंक्लूड बोनस. तो व्हाट इज फ्री रिजर्व्स? 7. वैसे सुनो, यू आर राइट बाय फ्लूक, क्योंकि 5 लाख इज अप टू 7. आप समझा क्या? इफ दिस वाज 750 तो वी वुड हैव रेस्ट्रिक्टेड इट टू 7. बोनस विल नॉट बी काउंटेड फॉर 222. इज दैट क्लियर? तो 5 लाख विल बी डीम्ड डिविडेंड. क्या? हाँ, 5 दिन बाद में वापस दिया उसने. क्या? ऑलवेज डीम्ड डिविडेंड. करेक्ट है. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 140. यहां से तो सब वो सॉल्व क्वेश्चंस है ना, आई थिंक वो स्टार्ट हो जाते हैं. मेजरली प्लीज अंडरस्टैंड, हाँ ये हम लोग कर सकते हैं बिकॉज इसके अंदर देर इज ऑनेस्टली स्पीकिंग नो गिफ्ट. ये जो 140 है ना, उसमें थोड़ा सा टोटल के अंदर गिफ्ट का भी एडजस्टमेंट सर देर, बट 141 में देर इज नो गिफ्ट का एडजस्टमेंट, तो 141 करेंगे. अच्छा, बाय द वे जो जो क्वेश्चन हो गया दैट वी विल टिक, ओके, सो दैट वी नो व्हाट इज लेफ्ट, व्हाट इज डन. Question 141. Question 141. From the following particulars of Pankaj for the previous year ended 3rd March 2020. 31st March. 31st March 2023. Compute the income under the head of income from other sources. Meri baat suno. Income from other sources mein na, there is no pro forma. Particulars. इनर कॉलम आउटर कॉलम. ठीक है, इफ देर इज एन इनकम जिसके सामने डिडक्शन है, जैसे फैमिली पेंशन, इंटरेस्ट ऑन कॉम्पेंसेशन, तो डिडक्शन देके नेट वी राइटिंग द आउटर कॉलम, अदरवाइज जस्ट कीप ऑन राइटिंग द अमाउंट इन द आउटर कॉलम. आप समझा क्या? तो जो अमाउंट है, इफ इट इज IFOS यू एड ऑन योर कैलकुलेटर, इफ नॉट तो डोंट एड, एंड द टोटल इज योर IFOS. आप समझा क्या? चलिए तो एक एक करके, फर्स्ट इट इज IFOS नॉट मैनेजरियल रेम्युनरेशन. तो खाली IFOS है तो टिक करते जाएंगे. ओके, नेक्स्ट
interest on savings, banks, deposits. Is it IFOS? Yes. Okay. Income from undisclosed source. क्या लगता है आपको? Taxable and not covered anywhere else. Yes. Winnings from lotteries, net rate of TDS is 30%. ऐसा टाइप का क्वेश्चंस ना नवंबर 22 के एग्जाम में दे आस्क अ लॉट. यू ऑल इंटरेक्टेड विद नवंबर 22 का पीपल हु अपीयर टुमारो. यू विल डू, लिखे रखा कैलेंडर में अपॉइंटमेंट. अच्छा, और जिस टैक्स का पेपर दिया यू ऑल इंटरेक्टेड किस से, मतलब व्हाट्स द फीडबैक? क्वेश्चन टेल हिम दैट ही कैन वेट फॉर गुड न्यूज इन 2 मंथ्स. डोंट बी डिसअपॉइंटेड बिकॉज द काइंड ऑफ पेपर दे आस्क दे हैव टू गिव एक्स्ट्रा मार्क्स. उस दिन तो तू बोला आई एम सिंगल, मतलब आई एम द ओनली चाइल्ड. अच्छा ठीक है. हाँ, आई विल प्रे फॉर द बेस्ट रिजल्ट्स ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स, इवन दो स्टूडेंट्स हू हैव स्टडीड फ्रॉम समवन एल्स, बट बेस्ट ऑल माय बेस्ट विशेस विद देम. अगर भगवान ना करे, गॉड फॉरबिड, इफ दे आर हैविंग एनी ट्रबल आफ्टर देयर रिजल्ट्स, यू मे प्लीज टेल देम टू टॉक टू मी वंस. ओके, अगर किसी का भला होता है, आई मे नॉट चार्ज एनीथिंग. इट्स नॉट अबाउट चार्जिंग, इट्स अबाउट किसी का तो कुछ अच्छा हो, कुछ तो करे अच्छा. इस इज डू गुड, स्प्रेड गुड, ऑटोमेटिकली इट विल बिकम गुड एंड कम बैक टू यू. ओके, इन केस चलिए अभी के लिए अंडरस्टैंड, 35 इज द नेट दैट यू हैव रिसीव आफ्टर डिडक्टिंग टीडीएस ऑफ 30. यू आर लकी दैट यहां पे तो उन्होंने ना 30% रेट दे दिया है. इन द एग्जाम व्हाट दे डिड यू नो, दे जस्ट सेड नेट ऑफ टीडीएस, मतलब यू नीड टू नो द रेट. एंड अलग अलग पेमेंट का अलग अलग रेट है, बट वन थिंग इज फॉर श्योर के 35 अगर आपको नेट मिला, 30% इज गिवन, मतलब कहना इसे 35 70%, तो फिर आपका इनकम का फिगर कितना है. एंड नाउ माय क्वेश्चन इज दिस गोइंग टू बी आईएफओएस, वो भी तो देखना पड़ेगा ना. यस, तो इनकम में वी विल टेक 50, तो जो 15 कम मिला टोटल इनकम होगा, टोटल टैक्स कंप्यूट होगा, एंड लास्ट में अगेंस्ट योर टैक्स लायबिलिटी वी विल माइनस 15, यू हैव टू पे 15 लेस. याद आया? टीडीएस अमाउंट एड इन इनकम लेस फ्रॉम टैक्स. हाँ ठीक है, टीडीएस करेंगे थोड़ा तो डिटेल में. व्हाट विल यू डू टू 15 इन इनकम? 35 की जगह पे यू आर टेकिंग 50, मतलब इनकम में क्या किया? वी आर एडिंग, करेक्ट है. लेकिन आपको मिला तो 35 ही, 15 तो कम मिला, तो व्हाट विल यू डू विद दैट 15 लेटर? टीडीएस. दिस इज लाइक एडवांस टैक्स विच गवर्नमेंट हैज रिसीव्ड फ्रॉम यू पहले से ही, क्योंकि आपको मिला ही कम. सो हुएवर पेड यू 35, आपके बिहाफ पे 15 गवर्नमेंट को दे दिया, तो गवर्नमेंट हैज ऑलरेडी रिसीव्ड योर 15,000 एडवांस टैक्स. तो नाउ वेन एवर यू कैलकुलेट योर टैक्स लायबिलिटी, इट विल बी ऑन टोटल इनकम. नो, इट कैन बी एनी अमाउंट, इट नीड नॉट बी 15, इट कैन बी एनीथिंग. इट कैन बी 1 lakh, 5 lakh, 2 lakh, 1 lakh, 10,000, जो भी आपकी लायबिलिटी है उसके सामने माइनस 15,000, पे द बैलेंस, और नेगेटिव जा रहा है तो टेक द रिफंड. मतलब वी आर माइनसिंग 15 फ्रॉम अवर टैक्स लायबिलिटी, एडिंग इन इनकम, माइनसिंग इट फ्रॉम टैक्स लायबिलिटी. समझे? चलो, तो यहां पे कितना लोग हैं इनकम? 50,000. कंटिन्यू प्लीज. रॉयल्टी विल बी कवर्ड हियर. ओके, नेक्स्ट. लेक्चर्स एंड सेमिनार्स. अनलेस इट इज हिज प्रोफेशन अबाउट विच नथिंग इज गिवन. नेक्स्ट. इंटरेस्ट ऑन लोन गिवन टू अ रिलेटिव. इज इट कवर्ड इन एनी अदर हेड? नो, तो इट विल गेट कवर्ड हियर. इट कैन. अभी तो कितना बार बोलू के उस दोनों के बीच में वैसे भी कभी झगड़ा नहीं करना. करेक्ट. इफ इट इज सेड दैट ही इज अ टीचर, ही इज इन टीचिंग प्रोफेशन, तो पीजीबीपी. नहीं तो कभी कभी देता है ना, प्रैक्टिसिंग सीएस गिव सेमिनार समटाइम, तो वो आईएफओएस में जाएगा ना. ओके, नेक्स्ट.
interest on debentures of a company listed in a recognized stock exchange, net of taxes, rate of TDS 10%. Now you will tell me what we will do in income, what we will do in tax. I need to income may add 4,000. And less 400 tax time. Perfect. Next. Interest on government securities. Add karenge? Yes, next. Interest paid on monthly income. Paid? Interest on monthly income scheme of post office. Correct hai. And 1,000 jo uska expenses hai, that expense is going to be obviously adjusted against his royalty income. Yes. Correct? And aise karke you will get your answer. Ye just aapko total mark. Nothing else. IFOS is all about just taking the total, एक एक करके. Is that clear? Royalty में आप देखोगे तो 8,000 लिया है, lotteries का net करके 50 and interest on debentures का net करके 4,000. Is that clear? तो ये था 141. 142 is again on gift. 43 is also on gift. I am just examining कौन सा we can do, कौन सा we cannot do. Okay? चलिए. Question number 144 में there are multiple parts. Are you with me? Yes. We'll see which part can be done. For example, part 1 can be done right now. So part 1 karenge 144 ka. Yes, please. Question 144. Explain with reasons the taxability of the following transactions under the head income from other sources. Part 1. Veena received interest of 5 lakhs on additional compensation on account of compulsory acquisition of land acquired few years back. Year-wise breakup of interest received is 1,20,000 for the financial year 2021, 2,40,000 for the financial year 21-22, and 1,40,000 for the financial year 22-23. In other words, out of total 5 lakh, only 1,40,000 pertains to the current year, and therefore we will pay tax only on full amount. Receipt basis. 5 lakhs. Wrong answer. 2,50,000. तो सुनो, IFOS में जाएगा. ईयर ऑफ रिसीट भाड़ में गया, टू विच ईयर इट परटेंस, बट नॉट फुल अमाउंट, हाफ अमाउंट. मतलब 5 लाख का हाफ 250 इज गोइंग टू बी टैक्सेबल. समझा क्या? 2,50,000 इज गोइंग टू बी टैक्सेबल. चलिए सेकंड पार्ट 2. गोपाल हैज शेयर होल्डिंग विद वोटिंग राइट्स ऑफ 12% इन कृष्णा प्राइवेट लिमिटेड, अ क्लोजली हेल्ड कंपनी. ही रिसीव्ड अ लोन ऑफ 2,50,000 from the company on 1st May 2022, for which he furnished adequate security to the company. The accumulated profit of the company at the time was 1,75,000. Gopal repaid the loan on 30th September 2022. Is it a private company? Yes. Is he beneficial shareholder? Yes. He is taking a loan? Yes. Of 250. Is there any IFOS? Loan hai kya? Income thodi hai, loan hai. Which deemed dividend? 222 E. Uske liye it has to be private company, beneficial shareholding. Okay. So 2,50,000 is your answer. 1,75,000. Because restricted to the reserves, accumulated profit. So 1,75,000. 1,75,000. But he has given security. No, but still 1,75,000. Akal usne repay kar diya tum. एक्सप्रेशन मस्त ना, स्टिल बराबर है, एब्सोल्युटली राइट. थर्ड पार्ट. फैमिली पेंशन ऑफ 60,000 रिसीव्ड बाय श्रीकला श्रीलेखा, विडो ऑफ लेट विक्रम. वन थर्ड कितना होता है? 20 और 15 का डिडक्शन तो टैक्सेबल. सुनो, विक्रम की जगह विक्रम बत्रा कर दू ना, तो एग्जाम्पल. हेलो, करेक्ट, वेरी गुड. ये नहीं होएगा ब्रो, दिस इज गिफ्ट वाला, तो मतलब ओनली दिस पार्ट 4 इज लेफ्ट. ठीक है, विद दिस लेडीज एंड जेंटलमैन, अदर देन गिफ्ट एवरीथिंग एल्स ऑफ द चैप्टर IFOS. ब्रो तुमको क्या लगता है 7 लेक्चर IFOS को लगेगा? 7 घंटा ऑल्सो टोटल इट वॉन्ट टेक. IFOS आफ्टर ऑल, IFOS एंड हाउस प्रॉपर्टी आर रियली वेरी स्मॉल. IFOS is smaller than house property also.
इफ आई रिमूव गिफ्ट तो IFOS इज ओवर राइट नाउ, समझे क्या? तो नाउ वी हैव टाइम. मुझे लग रहा था कि आज का टाइम अगर चला जाएगा तो गिफ्ट टुमारो वी विल स्टार्ट फ्रेश, बट वी हैव टाइम. अभी तो छोड़ दो ना, बेटर ये नहीं होएगा दैट आई फिनिश योर पोर्शन अ फ्यू डेज अर्लियर एंड वैसे छोड़ दू, वो बेटर ना? तो सेक्शन 56:2-10 वी नाउ डिस्कस. क्यों तो जाके आ, एक मिनट, लेट्स टेक अ ब्रेक. हाँ चलो ब्रेक ओवर. सेक्शन 56:2-10 विच इज द ओनली थिंग इन द चैप्टर दैट वी हैव टू लर्न एंड कंप्लीट. गिफ्ट, इट्स नॉट गिफ्ट. क्लासरूम कन्वीनियंस के लिए यू से गिफ्ट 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 गिफ्ट, नो तो ठीक है, बट दीज आर रिसीट्स विदाउट और फॉर इन एडिक्वेट कंसिडरेशन. रिसीट्स विदाउट कंसिडरेशन और इन एडिक्वेट कंसिडरेशन, दिस इज द रियल नेम ऑफ द प्रोविजन. गिफ्ट इज अवर कन्वीनियंस. वेन यू गेट समथिंग विदाउट गिविंग एनीथिंग इन रिटर्न, दैट इज गिफ्ट. वेन यू गेट समथिंग एंड यू पे समथिंग इन रिटर्न बट यू पे लेस देन द मार्केट वैल्यू, इट इज स्टिल गिफ्ट. इफ आई गिव यू, आई गिव यू, इफ यू गिव मी ज्वेलरी वर्थ 5 lakhs एंड यू डोंट टेक एनीथिंग, तो इट इज गिफ्ट. इफ यू गिव मी ज्वेलरी वर्थ 5 lakh एंड बदले में आई पे यू 10,000, इट इज स्टिल गिफ्ट. वर्थ ऑफ 490 दो बट इट इज स्टिल गिफ्ट. 5 lakh इज ऑल्सो अ गिफ्ट एंड 490 इज ऑल्सो अ गिफ्ट, लेकिन इंस्टीट्यूट विल प्ले विथ मी. कैसे? दे विल गिव यू इन द एग्जाम, मिस्टर एक्स परचेस्ड ज्वेलरी वर्थ 5 lakhs फॉर 10,000. ऐसा बोला होगा मिस्टर एक्स गॉट ज्वेलरी वर्थ 5 lakhs विदाउट पेइंग एनीथिंग, तब तो इट्स इजी. बट वॉट विल दे गिव यू? मिस्टर एक्स परचेज ज्वेलरी वर्थ 5 lakh फॉर 10,000. सर परचेज, सर परचेज, दिस इज नॉट गिफ्ट. बकवास, दिस इज ऑल्सो गिफ्ट, दिस इज ऑल्सो गिफ्ट. गिफ्ट का वैल्यू क्या होएगा? 5 lakh माइनस 10,000 दैट यू पेड, जैसे इन सैलरी वेड नो माइनस रिकवर्ड, समथिंग लाइक दैट, दैट इज ऑल्सो गिफ्ट. डोंट फॉल फॉर दैट ट्रैप कॉल्ड परचेज. यू परचेज बट यू पे लेस, तो इट इज गिफ्ट. समझा क्या? देर इज एन इंट्रोडक्शन ऑफ गिफ्ट. फर्स्ट पॉइंट, गिफ्ट विल बी टैक्सेबल फॉर ऑल असेसीज. देर वॉज अ टाइम वेन गिफ्ट वॉज टैक्सेबल ओनली फॉर इंडिविजुअल एंड एच यू, which was clearly a defect if you think about it. I give you 5 lakh ka jewelry, so it is taxable. I give you 5 lakh ka jewelry, so it is taxable. Idea, you all open partnership firm. I give 10 lakh ka jewelry to the firm, so it is not taxable. And then the firm dissolves, you all get share of profit, so share of profit from partner is also not, from firm to partner is also not taxable. Aap samjha kya? Very easy to manipulate. Eliminated. Gift is taxable for which assessee? All assesses. Second, the gift that you are getting can be in the form of money. Monetary gifts, or it can be asset also. This was introduced in 2009 by Pranab Mukherjee ji. 2009, 13 years ago. Why is it relevant today? It is relevant for capital gains. क्वेश्चन आएगा, यू गॉट गिफ्ट ऑफ 5 lakhs इन 2007, बिल्डिंग वर्थ 5 lakhs इन 2007. आपको लगेगा सर ये तो गिफ्ट है, तो वी विल अप्लाई वो FMV एज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, लेकिन एक्चुअली दिस गिफ्ट वॉज नॉट टैक्सेबल. फॉर टैक्सेबल गिफ्ट द रूल वॉज द FMV ऑन द डेट ऑफ रिसीट इज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, बिकॉज उतने डिफरेंस पे यू हैव ऑलरेडी पेड टैक्स. बट फॉर नॉन टैक्सेबल गिफ्ट 2007 में इट वॉज नॉन टैक्सेबल गिफ्ट, तो कॉस्ट ऑफ द प्रीवियस ओनर भी. अब जाके ना स्पेशल केसेस ऑफ कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन यू ओपन एंड चेक नो, यू विल कम टू नो. एक था कॉस्ट ऑफ द प्रीवियस ओनर, एंड समवेयर इन स्पेशल केसेस वी रोट एसेट रिसीव्ड एज टैक्सेबल गिफ्ट स्वेट इक्विटी के साथ में, देयर वी रोट FMV.
तो व्हेन इट वाज टैक्सेबल व्हेन इट वाज नॉट टैक्सेबल दैट दिस विल से बिफोर 2009 काइंड गिफ्ट्स वर नॉट टैक्सेबल ओनली मॉनेटरी गिफ्ट्स वर टैक्सेबल दिस एसेट गिफ्ट बिकेम टैक्सेबल काइंड गिफ्ट बिकेम टैक्सेबल फ्रॉम 1st अक्टूबर 2009 कितना बड़ा लूपहोल थिंक अबाउट इट आई गिव यू 5 लाख रुपीज इन कैश इट इज टैक्सेबल आई आस्क 5 लाख का व्हाट विल यू डू ही सेड आई विल बाय शेयर्स तो ठीक है आई विल गिव यू शेयर्स एंड इट इज नॉट टैक्सेबल लूपहोल देख रहे हो तो गिफ्ट इज गोइंग टू बी टैक्सेबल वेदर इट इज इन द फॉर्म ऑफ मनी और इट इज इन द फॉर्म ऑफ एसेट इज दैट अंडरस्टूड आई कुड हैव कॉल्ड इट कैश और काइंड कैश और काइंड कैश और काइंड बट पागल लोग का कोई भरोसा इफ आई से कैश और काइंड क्वेश्चन में आएगा चेक तो बोलेगा सर चेक इज नॉट कैश तो इट कैश चेक मनी ऑर्डर पे ऑर्डर डिमांड ड्राफ्ट पेटीएम करो पेटीएम पर 50 लाख रुपए प्राप्त हुए एवरीथिंग विल कम अंडर मनी एंड देन इट कैन बी गिफ्ट इन काइंड ऑल्सो नाउ वॉट इज टैक्सेबल गिफ्ट इन कैश और काइंड बोथ एंड दिस केम फ्रॉम 2009 व्हेन दिस कैश गिफ्ट बिकेम टैक्सेबल दे लिस्टेड द फॉलोइंग एसेट्स दे सेड फॉलोइंग एसेट्स विल बी टैक्सेबल मॉनेटरी गिफ्ट तो पहले से टैक्सेबल फ्रॉम 2009 एसेट टैक्सेबल इफ इट इज एनी वन ऑफ द फॉलोइंग क्या इमूवेबल प्रॉपर्टी इज दैट एसेट गिफ्ट तो इट इज टैक्सेबल स्कल्पचर आर्टवर्क सुनेला सुनेला ड्रॉइंग आर्क्योलॉजिकल कलेक्शन पेंटिंग ज्वेलरी ज्वेलरी के अंदर वी विल इंक्लूड बुलियन क्योंकि एनीथिंग दैट कंटेन्स प्रेशियस और सेमी प्रेशियस मेटल्स और स्टोन्स शेड्स एंड सिक्योरिटीज ये तो इमूवेबल है ऑलवेज कैपिटल एसेट शेड्स एंड सिक्योरिटीज आर अ कैपिटल एसेट बिकॉज दे आर नॉट एक्सक्लूडेड वॉट अबाउट दिस वेयर हैव यू कम अक्रॉस दिस लिस्ट बिफोर टूडे Exceptions in exclusion, minus, minus, plus, personal and movable, still capital asset. These assets also will be taxable if received as gift. If you have a pre-dated stamp paper, you can make a tax loophole and use it to transfer assets. And when they the current owner will sell it or no? बोल तूने अपना planning कर लिया उसके आगे पीछे का तेरे को कुछ answer नहीं करना है. One day will the current owner sell it? Will there be capital gains? हाँ तो कॉस्ट टू द प्रीवियस ओनर लगेगा ना तो अल्टीमेटली फुल वैल्यू विल बी टैक्सेबल शिफ्टिंग एंड गिफ्टिंग कैन बी डन वंस अल्टीमेटली समवन विल हैव टू पे टैक्स ऑन द टोटल अमाउंट ओके तो दीज वर द एसेट्स दैट वर डिफाइंड तो कैन आई से व्हेन दिस पॉइंट केम साथ में दिस पॉइंट केम एंड बिफोर दिस डू यू अंडरस्टैंड इतना सा था इनफैक्ट हियर ऑल्सो इट वॉज ओनली इंडिविजुअल एचयूएफ ओनली मॉनिटरी गिफ्ट्स वर टैक्सेबल Do you understand the amount of changes that have taken place? Now? Correct? Hai? May 2010 ka CA inter ka exam. Before the exam, outside the exam hall, everyone is overexcited. Kind gift taxable hai ya tak na amendment hai. Amendment. Amendment ka jo word hai na, that excites a CA students more than any other word in life. Yaad rakhna. Amendment, gift in kind, taxable, gift in kind. Exam mein aayega to pay. You know, say taxable. Before today, only cash gift was taxable. Aaya May 2010 ke exam. Mr. X got a car worth 6 lakh free of cost from his friend. 6 lakh ka gaadi received as gift. Amendment and gift in kind is taxable. To phir ye 6 lakh ka car. Kyun? It's a rigid list.
Anything other than this. No matter how valuable. Not taxable. हाँ, अगर आप किसी को इन एक्सरसाइज ऑफ प्रोफेशन समथिंग दे देते, सपोजिंगली यू गेट 90 मार्क्स इन डायरेक्ट टैक्स, चलो इंटर में कैसे होएगा, यू कांट गेट मार्क्स इन डायरेक्ट टैक्स, ओके, इफ दे गिव ब्रेकअप तो शायद पता चल जाए, सपोजिंगली फाइनल में यू गेट 90 मार्क्स इन डायरेक्ट टैक्स एंड यू गिव मी अ गोल्ड चेन, इट फॉल्स इन दिस, बट इट विल स्टिल बी टैक्सेबल फॉर मी अंडर पीजीबीपी बिकॉज इट इज एन एक्सरसाइज ऑफ प्रोफेशन. इज दैट क्लियर? But friend is giving without any professional reason. So car, IFOS, no sir, not covered. Because car is not covered only. Ab samjha kya? So they kept this list rigid and going by nature of ICAI, they will not ask direct question on this. They will ask on something that is not covered. And confused souls will always create some problem on the other. Is that understood? So, all assessees, whether money or asset, if it is any of the following assets, then only it will be taxable. Fourth condition is related to the third condition. Matlab, can I say again, it will be related to the asset? Yeah. Ye jo asset aapko mil raha hai, is this asset falling in the list that they have given? This will be taxable in IFOS if it is capital asset for the receiver. Then only it will be taxable. Receiver jo hai na, receiver. Can I say is the assessee who is receiving the gift? Agar uske liye ye capital asset hai, then only it will be taxable. First I will tell you the meaning, then I will tell you the logic, and then I will tell you the institute will play with you. Meaning. वैसे तो सर स्कल्पचर, आर्टवर्क, ड्राइंग, आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, पेंटिंग, ज्वेलरी, शेयर सिक्योरिटीज, मूवेबल प्रॉपर्टी, दे आर ऑल कैपिटल एसेट्स. इसमें से जो जो पर्सनल मूवेबल भी है, दे आर ऑल्सो पॉट इन द एक्सेप्शंस. सो आर दे कैपिटल एसेट्स सर? सर यस, यस दे आर. तो ये बोलने का क्या जरूरत? व्हाट वॉज द लॉजिक? कंडीशन क्या है? द पर्सन हु इज गेटिंग शुड रिकॉर्ड इट एज अ कैपिटल एसेट, तो इट इज गोइंग टू बी टैक्सेबल गिफ्ट. एंड ऑफकोर्स फ्यूचर में जब भी ये बेचेगा तो एफ एम बी ऑन दिस डेट विल बी टेकन एज कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, क्योंकि ये टैक्सेबल गिफ्ट. लॉजिक क्या था सर? लॉजिक ये था, इट इज पॉसिबल दैट यू आर रिसीविंग ज्वेलरी एंड इट इज यूर स्टॉक इन ट्रेड. सपोजिंगली माई अंकल इज इन डायमंड बिजनेस, डायमंड ज्वेलरी, ओके, आई गिफ्ट हिम अ डायमंड ज्वेलरी, आई गिफ्ट हिम, ही फॉल्स इन ऑल असेसेस. It is money or asset, covered asset, but this diamond jewelry for him is not capital asset, it is stock in trade. So it will go in his P&L account. Think about it. Okay? Debit side pe purchases to nahi hoga because I am giving free. And credit side pe one day whenever it will get sold, will the selling price of the jewelry be recorded in the PGBP? Matlab main kya bol raha hu, one day the PGBP profit will automatically reflect this jewelry that he has received. इसलिए IFOS में वी डोंट नीड टू इंक्लूड स्टॉक्स, क्योंकि ऑटोमेटिकली इट विल कम इन पीजीबीपी. डेबिट साइड जीरो, क्रेडिट साइड एक्चुअल, इसीलिए वी रिमूव द स्टॉक. स्टॉक रिमूव तो फिर वी विल कीप ओनली. ये लॉजिक था. लॉजिक अब इंस्टीट्यूट ने इतना गंदा वाला किया. ओके, मिस्टर एक्स इज अ रियल एस्टेट डेवलपर. He got building from his friend as gift, which is recorded as his stock in trade. Is it stock? Come on. Mr. X is a real estate developer. He got building from his friend, which is recorded as his stock in trade. Question mein bol raha hai, it is stock in trade. Fir main puch raha, is it stock? So you are saying no. I'll repeat the question. Mr. X is a real estate developer. He got building as gift from his friend and recorded in his stock. Stock कैसे capital asset होता है? पागल है क्या? Capital asset का definition क्या है? Stock in trade is excluded. Everything but stock in trade is excluded. Is it capital asset? No. It is stock.
तो वी वोंट टैक्स दिस बिकॉज ऑटोमेटिकली इट विल कम इन पीजीबीपी. परचेज जीरो सेल्स एक्चुअल. ये लॉजिक था. मैं तो इजी वाले से स्टार्ट किया यार, ये सोच के यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग. इज इट स्टॉक क्वेश्चन बोल रहा है, इट इज स्टॉक. देन आई एम आस्किंग इज इट स्टॉक, तो बोलता है नहीं कैपिटल एसेट है. एनीथिंग विच फॉल्स इन स्टॉक कैन नॉट फॉल इन कैपिटल एसेट. दैट मीन्स ही वोंट पे टैक्स अंडर आईएफएस. उसका एक दोस्त है, अनदर फ्रेंड, मिस्टर वाई, हु इज इन रिटेल सेल ऑफ फूड ग्रेन्स. ही गेट्स इमूवेबल प्रॉपर्टी. ही गॉट इमूवेबल प्रॉपर्टी फ्रॉम हिज फ्रेंड. ही इज हैविंग फूड ग्रेन बिजनेस. तो दिस टाइम द इमूवेबल प्रॉपर्टी इज नॉट स्टॉक, कैपिटल एसेट है. विल इट बी टैक्सेबल फॉर हिम? यस, बिकॉज इट इज कैपिटल एसेट. पहले वाले के लिए स्टॉक था तो नॉट टैक्सेबल, दूसरे वाले के लिए कैपिटल एसेट है तो इट इज टैक्सेबल. एंड व्हाट इज द लॉजिक ऑफ नॉट कवरिंग स्टॉक? क्योंकि अपने आप इट विल कम इन पीजीबीपी. इंस्टीट्यूट आस्क्ड अ थर्ड क्वेश्चन. मिस्टर जेड इज सेलिंग कंप्यूटर पार्ट्स, तो प्रॉपर्टी कैन नेवर बी हिज स्टॉक. एंड ही गॉट फ्रॉम हिज फ्रेंड इन गिफ्ट रूरल एग्रीकल्चरल लैंड. अब बच्चा जो लॉजिक सीख के गया ना, ही इज सेलिंग कंप्यूटर. तो लैंड इज नॉट स्टॉक एंड एनीथिंग दैट इज नॉट स्टॉक, बस है कितना खुजाएगा, एनीथिंग दैट इज नॉट स्टॉक इज टैक्सेबल गिफ्ट. मरा. दे हैव नॉट सेड के एवरीथिंग अदर देन स्टॉक विल गेट कवर्ड. व्हाट हैव दे सेड? ओनली कैपिटल एसेट विल गेट कवर्ड. इफ इट इज कैपिटल एसेट कवर, इफ इट इज स्टॉक डोंट कवर. देर आर सम एसेट्स विच आर नीदर स्टॉक नॉर कैपिटल एसेट. It's not capital asset, no rural agricultural land, not taxable. In other words, इसका मतलब ये है, rural agri land received as gift is not taxable. Why is it not taxable? Because it is not a capital asset. आप समझा क्या? हाउ इंस्टीट्यूट प्लेड? चलिए, तो गिफ्ट इज टैक्सेबल फॉर विच असेसी? ऑल असेसीज. इट इज इन द फॉर्म ऑफ मनी और एसेट, बोथ. एसेट में सिलेक्टेड एसेट्स है, दैट ऑल्सो फॉर द रिसीवर इट शुड बी कैपिटल एसेट. तो आई गिफ्टेड ज्वेलरी टू माई अंकल, is in all assesses. Asset है, jewelry covered asset, but उनका stock in trade है, तो will it be taxable gift? No. My uncle gifted jewelry to me, but again it is stock only for him, तो गिवर के लिए इट इज व्हाट इज इट रिलेवेंट. असेसी कौन? असेसी कौन है? किसका आईएफओएस यू आर चेकिंग? किसका गिफ्ट यू आर चेकिंग? गिवर के रिसीवर, उसका यू हैव टू चेक वेदर इट इज कैपिटल एसेट. यू कैन चेक इट फॉर द गिवर. मेरे लिए इट विल बी टैक्सेबल एक्सेप्ट समवेयर इट इज स्टेटेड रिसीव फ्रॉम रिलेटिव इज एग्जम्प्ट एंड अंकल विल फॉलो इन रिलेटिव. तो उस पॉइंट पे आई विल बिकम एग्जम्प्ट, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. जितना आई हैव टॉट यू टिल नाउ इन दैट, तो इट इज टैक्सेबल. समझा? सो कैपिटल एसेट फॉर द रिसीवर. मित्रों, कैन आई से वी आर डन विथ फोर कंडीशंस? फिफ्थ पॉइंट, फॉलोइंग केसेस के अंदर द गिफ्ट इज गोइंग टू बी फुल्ली एग्जेम्प्ट. फॉलोइंग केसेस के अंदर द गिफ्ट इज गोइंग टू बी फुल्ली एग्जेम्प्ट. मतलब यू आर फॉलोइंग इन ऑल असेसेस. इट इज मनी और एसेट, वन ऑफ द कवर्ड एसेट्स. रिसीवर के लिए इट्स अ कैपिटल. मैं तो क्या बोलता हूं, पॉइंट सी एंड डी आर तो एप्लीकेबल ओनली इफ इट इज एसेट. मनी है तो इधर ही खत्म हो जाता है. यू रिसीव मनी, यू आर ऑल असेसेस एंड मनी, हो गया. सी डी नॉट एप्लीकेबल. बट इफ यू फॉल इन एनी ऑफ द बिलो मेंशनड केसेस टू हेल्प विथ ऑल दिस, फुल्ली एग्जेम्प्ट. If you fall in any of these cases, don't check point ABCD.
See if you understand my next sentence. For a gift to be taxable, you have to fulfill conditions of ABCD and not fall in E. Because if you fall in E, so all the conditions fulfilled also will get cancelled. Exempt. What are the cases in which your gift will be fully exempt without any discussion? First, any gift received from relative. But of course, iske liye what will you need? Wo to next point mein aayega. If I give you definition of relative in the next point, then to there is no problem. I will give you whenever I have to. बहुत मजा आएगा रिलेटिव सीखते से, वेरी इंटरेस्टिंग ऑल्सो. एंड आई बिलीव दैट सम ऑफ यू ऑल वॉन्टेड टू नो दिस व्हेन आई हैड स्टार्टेड योर सिलेबस. जब मैं हेड्स ऑफ इनकम के नाम बता, जैसे अंकल ने दिया तो बल्ला बल्ला, अरे देर इज अ टाइम फॉर एवरीथिंग. एनी गिफ्ट रिसीव फ्रॉम रिलेटिव विल बी फुल्ली एग्जेम्प्ट. रिलेटिव का खाली डेफिनेशन आई हैव टू गिव. ओके, गिफ्ट रिसीव फ्रॉम रिलेटिव विल बी फुल्ली एग्जेम्प्ट. सो नो, यू आर ऑल असेसेस, इट इज वन ऑफ द एसेट फॉर यू, इट इज कैपिटल एसेट. To hell with it. It is going to be exempt. Second, that one occasion of life where even income tax has sympathy on the occasion of marriage of individual. On the occasion of marriage of individual. Some are like, when I write this individual, some are like, sir, HUF cannot get married. Pagal, you are not understanding what is happening here. Answer the following questions. Marriage 6 years ke baad, 2028 ke andar. Will you be present? Of course, stupid question. Of course, you will be present. Your parents will be present. Your friends will be invited. Your parents ka friends also will be invited. In your marriage, your parents ka friend have given gift. Phaltu logo ko nahi, not to you. To the people who invited them. So they are getting the gift. Matlab gift is received not by the person getting married, but by parents. Wo taxable hai. This means, jiska marriage uska exemption. ऐसा नहीं कि फैमिली में संबंध का मैरिज इज देयर तो फुल फैमिली विल गेट इनकम टैक्स एग्जेम्प्शन. हाँ नहीं तो आई विल से कि नेबर्स के घर में शादी कर, वी शेयर कॉर्डियल रिलेशनशिप. द पर्सन गेटिंग मैरिड शुड बी द पर्सन गेटिंग द गिफ्ट. अब समझा क्या? तो यू गेटिंग गिफ्ट विल बी एग्जेम्प्ट, पेरेंट्स गेटिंग गिफ्ट विल बी टैक्सेबल. Is that clear? चलिए देखते हैं कितना clear. You are getting gift from relative without marriage. So do you understand? If relative is giving, so then occasion does not matter. You are getting gift from friend. देखो तुम कितना भी उसको relative बोलता ना, mother from another brother, कामरान अकमल. हाँ वो बोलता है, वो कामरान अकमल. मदर फ्रॉम अनदर ब्रदर, ब्रदर फ्रॉम अ, मेरा मर्जी. इनकम टैक्स विल नॉट रिकॉग्नाइज योर फ्रेंड एज रिलेटिव. रिलेटिव का डेफिनेशन इज गिवन. नहीं तो तुम बोलेगा सर इंडिया इज माय ब्रदर, ऑल इंडियंस, तो ऑल गिफ्ट्स आर एग्जेम्प्ट बिकॉज ऑल आर रिलेटिव. नहीं, योर फ्रेंड इज गिविंग यू गिफ्ट ऑन योर मैरिज. फ्रेंड है, रिलेटिव नहीं है, फ्रेंड है. दैट मीन्स क्या ना, इसे ओकेजन ऑफ मैरिज हुआ तो, मतलब यू अंडरस्टैंड दे आर इंडिपेंडेंट केसेस. इफ ओकेशन इज योर मैरिज, तो हु इज गिविंग इज इररिलेवेंट. एंड इफ गिवर इज रिलेटिव, तो व्हाट इज द ओकेशन इज इररिलेवेंट. मतलब एक बात तो पक्का है, इफ द गिवर फॉल्स इन योर रिलेटिव का डेफिनेशन, तो स्टोरी इज ओवर, डोंट चेक द ओकेशन. इफ द गिवर डज नॉट फॉल इन योर रिलेटिव का डेफिनेशन, तो चेक द ओकेशन. मैरिज है तो फुल्ली एग्जेम्प्ट. आपके घर में किसी का मैरिज है तो That person का जिसका मैरिज है, ओनली दैट पर्सन विल गेट एक्सेप्शन. तो आई विल कंटिन्यू हिज स्टोरी. एंड इन माई स्टोरी ऑल गिफ्ट्स आर फ्रॉम नॉन रिलेटिव्स. क्योंकि रिलेटिव होएगा तो आई डोंट हैव टू कम टू पॉइंट टू. आई एम ओवर इन पॉइंट वन. पॉइंट टू है नॉन रिलेटिव का क्वेश्चन. कभी था शादी? 2028.
यू गेट गिफ्ट एग्जम्प्ट, बट पेरेंट्स गेट गिफ्ट तो टैक्सेबल। ऑल आर नॉन रिलेटिव, रिलेटिव है तो नो डिस्कशन, ठीक है। 2029 में यू आर सेलिब्रेटिंग द बर्थ ऑफ योर फर्स्ट चाइल्ड एंड यू आर गेटिंग गिफ्ट फ्रॉम नॉन रिलेटिव। बच्चा है, बहुत क्यूट है, मतलब अनलाइक द फादर, अनलाइक द फादर कुछ भी अरे तो दादा दादी पे भी हो सकता है, नाना नानी पे हो सकता है, ये क्या लॉजिक था, फादर के जैसा नहीं तो भी सच अ क्यूट बेबी। उसके एक साल बाद यू आर सेलिब्रेटिंग योर चाइल्ड का फर्स्ट बर्थडे, उस पे यू आर गेटिंग गिफ्ट पक्का। उसके 23 इयर्स लेटर यू आर सेलिब्रेटिंग योर ओन सिल्वर जुबली, अज्यूमिंग यू सर्वाइव, यू ऑल्सो सर्वाइव एंड मैरिज ऑल्सो सर्वाइव सिल्वर जुबली। सिल्वर जुबली मतलब पूरा का पूरा शादी वाला एटमोस्फियर। बॉलीवुड ब्रॉट दिस कल्चर और सेलिब्रेटिंग सिल्वर जुबली, दो तीन बड़ा बड़ा हम साथ साथ एंड ऑल दैट मूवीज में सिल्वर जुबली हुआ ना, तब से ये कल्चर आ गया इंडिया में। योर चिल्ड्रन हैव मेड वेरी गुड अरेंजमेंट, अज्यूमिंग चिल्ड्रन दे आर लाइक, हमने नहीं देखा था ना वो वेडिंग, तो हमको देखना है, तो दे कंडक्ट अ प्रॉपर वेडिंग फॉर यू, पूरा पंडित पंडित बुला के। देर आर पीपल हु डू दैट, मंत्र मंत्र लाइक डू एक रिविजन करो एंड नाउ यू आर गेटिंग गिफ्ट ऑन योर सिल्वर जुबली। नो, ओनली मैरिज, एनी अदर ओकेजन लाइक बर्थडे एनिवर्सरी ये सब नहीं चलेगा, चाइल्ड बर्थ ये सब नहीं चलेगा। सो रिलेटिव एनी ओकेजन एंड योर मैरिज एनी पर्सन, इज दैट क्लियर? चलिए गुड क्वेश्चन, नाउ इज द राइट टाइम टू आंसर दैट गुड क्वेश्चन। पहली बात तो अंडर हिंदुइज्म यू गेट दिस चांस ऑफ टैक्स इवेजन वंस, अंडर इस्लाम यू गेट 4 times, करेक्ट? तो मैंने पूछा था, वो मैंने बोला ना, वो बच्चे को पूछा, उसने बोला कि वो इस्लाम के बुक्स आर से आदेश, तो दैट केप्ट असाइड। नाउ द क्वेश्चन इज दैट यू आर ऑलरेडी मैरिड, तो नाउ दिस वाला बेनिफिट यू कैन टेक, यू वॉन्ट दिस अगेन आइडिया, डिवोर्स करो। यू कैन डू रीमैरिज विदाउट फर्स्ट डिवोर्स, इफ यू डू डिवोर्स यू आर नॉट मैरिड एनी मोर, देन यू डू रीमैरिज, so that is occasion of marriage, chalega exemption, ha ha, but first you will have to divorce, uska legal paperwork hota hai, you can convince your spouse that dekh apan khali on paper divorce karte hai, on paper we'll live together, kya hai sab tere liye to kamata, we'll separate on paper, then we will only get married again, तो तू चिंता मत कर। Why are we doing this? बता। Second marriage पे अगेन जो गिफ्ट होएगा वो। But going by your nature, your spouse knows you very well. She says, ठीक है, अगर ऐसा है, तो give me a massive wealth of yours as alimony. फिर if we remarriage, तो I will bring back everything. No? Okay? But if we don't, हाँ, if you all really have unity and love between each other, तो you all can do that. On paper divorce and on paper remarriage with the same. Bollywood चल रहा है इधर मस्त वन। ये Bollywood में कोई किसी के साथ भी शादी करता है, किसी के साथ भी divorce करता है, कुछ भी चलता है Bollywood में, anything is okay. Okay. हाँ वैसा, लेकिन लेकिन if it is a smart spouse ना, like I have, she will first say, पहले give everything in alimony. You are saying no, you will remarry me. I will bring everything. But पागल तू ये सोच, तो उसमें भी agree कर दिया because your intentions are clean. वो चली गई लेके दो, वो चली गई लेके दो, तेरे को ज्यादा शाणी वाली मिली तो देन व्हाट विल यू डू? इफ यू आस्क मी सर, रीमैरिज का टैक्स ट्रीटमेंट, इफ फर्स्ट मैरिज वाज लीगली कैंसल्ड तो सेकंड मैरिज इज लीगल, तो यू विल गेट योर एग्जेम्प्शन। बस इररिस्पेक्टिव, ओकेशन मैरिज है और आपका मैरिज है, तो रिलेटिव ऑन एनी ओकेशन एंड मैरिज पे एनी पर्सन। नेक्स्ट, एनी गिफ्ट रिसीव्ड ड्यू टू डेथ, विल और इनहेरिटेंस, अगेन प्लीज अंडरस्टैंड, इट कैन बी फ्रॉम एनी पर्सन, यूज योर ब्रेन। इफ योर रिलेटिव इज गिविंग यू अ गिफ्ट, यू डोंट हैव टू वेट फॉर दैट पर्सन टू डाई,
रिलेटिव जिंदा में भी इफ दे गिव यू तो इट इज एग्जेम्प्ट ओनली, नॉन रिलेटिव है, डेथ पे यू आर गेटिंग. तो वी नो नो कि इफ समवन डाइज उसके साथ वी कैन नॉट बर्न और बरी द प्रॉपर्टी, इट विल ऑलवेज बी एग्जेम्प्ट. इसलिए इनहेरिटेंस में ऑलवेज कॉस्ट टू द प्रीवियस ओनर अप्लाइज. आप समझा? बिकॉज द गिफ्ट विल नेवर बी टैक्सेबल, इनहेरिटेंस केसेस फुल्ली एग्जेम्प्ट. एनीथिंग रिसीव्ड ऑन अकाउंट ऑफ डेथ विल इनहेरिटेंस विल बी फुल्ली एग्जेम्प्ट. सपोजिंगली आपके कोई नेबर में अंकल रहते हैं 100+ years, नो फैमिली, ओके, ह्यूज वेल्थ ही हैज, एंड यू रियली टेक केयर ऑफ दैट अंकल क्योंकि ही इज अलोन, नो ही डज नॉट हैव अ फैमिली, 100 years के आसपास है, यू टेक केयर. व्हाई यू टेक केयर ऑफ दैट अंकल? एक तो अंकल का इनकम, दूसरा अंकल का दिन कम. यू टेक केयर ऑफ दैट अंकल. इफ ही डाइज ही सेज, बच्चे इफ आई डाई एवरीथिंग विल गो टू यू. Precisely why you were taking care of him. He is not your relative. You are not getting married. He is dying. But still it will be exempt. Anything received on account of death will inheritance is going to be fully exempt. Correct? Hai? Chal. Next. Next. Anything received from local authority, educational or medical institution, or a charitable trust will be fully exempt. An educational institution, if it gives something to someone, no, it is basically help, scholarship. So that someone who cannot afford education will get money to afford education. Aap samjha? And what about medical institution? Why will that institution give something to someone? Anybody who cannot afford the दवा दारू ट्रीटमेंट कैन डू दैट. समझा कि नहीं? यू अंडरस्टैंड ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स हियर? तो एनीथिंग रिसीव फ्रॉम लोकल अथॉरिटी, एजुकेशन, मेडिकल इंस्टीट्यूशन, चैरिटेबल ट्रस्ट, गिफ्ट का प्रोविजन नॉट एप्लीकेबल. दिस ईयर देयर इज एन अमेंडमेंट इन दिस प्रोविजन, ओके, बट आई विल नॉट टेल यू दैट क्योंकि द अमेंडमेंट इज दैट दिस बेनिफिट विल नॉट बी अवेलेबल इफ द रिसीवर इज the founder, trustee, manager of the trust. Chal bata hi deta hu, kya bharosa nahi aajkal, the kind of papers they are asking. Charitable trust ka chapter is not applicable in intermediate. Ye sab charitable trust ka amendment hai. I don't want risk. Main socha charitable trust hai, they don't ask. Institute hai. Bata hi deta hu. With effect from AY 23-24. Matlab amendment. If the receiver is author, author मतलब क्या, ये book नहीं है, he has written the trust deed, so we can call him the founder. Manager, manager मतलब क्या, restaurant नहीं, manager means, हाँ तो trustee बोल. If you are a substantial contributor, मतलब any person who has given donation more than ₹50,000, or you are a relative of above, तो ये टैक्सेबल हो जाएगा. मतलब 0.4 विल नॉट अप्लाई टू यू, 0.4 का एक्सेप्शन में फॉलो हो जाएगा. इनफैक्ट नाउ दैट आई हैव डिसाइडेड कि ये अमेंडमेंट बताता हूं, तो मैं एक और अमेंडमेंट बता देता हूं. मनी है, एसेट है, विथ इफेक्ट फ्रॉम एवाई 23-24, दे से वी विल ऑल्सो कवर एनी गिफ्ट ऑफ वर्चुअल डिजिटल एसेट. They can't say Bitcoin, no. They can't say Dogecoin. So they have to say virtual digital asset. That way think about it. You are all a SEC? Correct or no? It is money or asset and for you it is capital asset. Because ye jo virtual digital asset hai na, isko capital asset ke definition mein dala hai. So it is capital asset. But kya confusion nahi hona chahiye? Yahan pe nahi hai na crypto. Iske liye they have written it separately. But crypto ka tax treatment also is expected in final. इसलिए मैंने नहीं बोला. लाइकवाइज यहां पे भी एज आई टोल्ड यू देयर इज एन अमेंडमेंट. चैरिटेबल ट्रस्ट का चैप्टर इज इन फाइनल. देखो समवन हु टीचेस ओनली इंटर एंड हैज गॉट नो आइडिया अबाउट व्हाट फाइनल सीए टॉपिक्स आर, वो नोइंगली या अननोइंगली ये बोलेगा ही नहीं क्योंकि उसको मालूम ही नहीं. मी नोइंग इट आई पुट कॉन्शियस एफर्ट्स ऑफ नॉट टेलिंग यू थिंग्स विच आर नॉट एप्लीकेबल टू मी. आई डोंट वॉन्ट टू अननेसेसरली कॉम्प्लिकेट थिंग्स. बट इन दैट सेफ्टी सेफ्टी वाला गेम इंस्टीट्यूट को दूसरा ही गेम खेलता है. इनकम टैक्स में अमेंडमेंट है ना, तो तुमको मालूम होना चाहिए.
So then what's the benefit of learning from someone who teaches inter and final both? For so many years, in fact. You should know anything and everything. The risk magajmari chahiye. Okay. So unless they specifically write that ye part hum log tumko apply nahi karega, to otherwise we will learn everything. So are we clear? Gift mein virtual digital asset will also get covered. Matlab crypto received as gift. And listen, when you receive anything from a charitable trust, it is not taxable. But if you are the trustee founder, so it is going to be taxable. Samjha? Next. Any shares received as purchase consideration in amalgamation or demerger. Shock lagega aapko sunke. Amalgamation and demerger ka treatment to we have done, no? We get new company, old company ki jagah pe, and demerger mein old also are there, but value falls and we get new resulting company ka. You get free, no? New company ka shares ke liye. Actually, it is not free. The value in the old company falls. That is why we are getting. There were some assessing officers who caught the assessee, jiska company amalgamate ya demerger. Bula ye, tere ko shares mila purchase consideration. Milega na? Shareholders of amalgamating company or demerged company. You are all assessee. It is an asset which is covered. Aapka capital asset. Chal tax bar. Shareholder is like, sir, one place pe value has fallen, to other place pe I am getting, no? Labak? Tax bar. Because, observe karo. All these conditions are fulfilled. Bichara shareholder se tax barwa raha tha, jabardasti assessing officer. Government brought this point some years ago, stating that this is not our intention, absolutely. Bilkul bhi nahi. Okay, we are going to exempt this case. Iske upar tax nahi lagega. Is that clear? Next. This is to an amendment which anyways I was going to teach you, because this is something that can be tested. Amendment hai? Kya hai amendment? Okay. If you have received reimbursement, iska do part hai, pehla part karo. You have received reimbursement of medical expenses related to COVID. Of self or family. When they say family, matlab, can I say this point is applicable only to individuals? Okay. Matlab, you had COVID. Hua tha na kuch bachcho ko idhar COVID. Kisko kisko hua tha? Weakness lagta hai aisa? Abhi bhi? नहीं तो बहाना मिल जाएगा. यू हैड कोविड और एनीबडी इन योर फैमिली हैड कोविड एंड उसका एक्सपेंस इनकर्ड, समवन गिव यू रीइंबर्समेंट ऑफ दोज एक्सपेंस. हो सकता है योर एम्प्लॉयर गेव, हो सकता है योर फ्रेंड गेव, गवर्नमेंट गेव कोविड का रीइंबर्समेंट टू सो मेनी पीपल. रीइंबर्समेंट ऑफ कोविड रिलेटेड मेडिकल एक्सपेंसेस ऑफ सेल्फ और फैमिली विल बी फुल्ली, हैज टू बी एन अमेंडमेंट. नो अभी आया. ओके, सेकंड वाला केस ना थोड़ा बड़ा है. इसमें क्या है, ओरली आई विल टेल यू, समबडी हैज डाइड ड्यू टू कोविड और उसको उसका कॉम्पेंसेशन मिला. अब उसको तो नहीं मिल सकता है. इंडिविजुअल हैज डाइड ड्यू टू कोविड, उसकी फैमिली को कॉम्पेंसेशन इज रिसीव. थिंक अबाउट इट. मनी मनी होते सीडी नॉट एप्लीकेबल, इट इज नॉट रिसीव फ्रॉम रिलेटिव, नथिंग. इनहेरिटेंस मतलब डिसीज छोड़ के नहीं गया, इट इज रिसीव फ्रॉम अ थर्ड पार्टी, करेक्ट और नो? तो उसमें दे हैव गिवन कंडीशंस कि द पर्सन हु डाइड उसके एम्प्लॉयर ने दिया है, तो व्हाट इज द रूल? सम आउटसाइड पार्टी लाइक गवर्नमेंट और एनीवन एल्स हैज गिवन, तो व्हाट इज द रूल? दिस आल्सो हैज टू बी विद इन 12 मंथ्स फ्रॉम द डेट ऑफ डेथ. इट्स अ लॉट्स ऑफ कंडीशंस आर देयर. इट्स अ लिटिल बिग. सब भगा के करके इट डज नॉट मेक सेंस. कोविड से रिलेटेड दो गिफ्ट एग्जेम्पशन है. फर्स्ट वाला इज वेयर यू हैव गॉट रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस. आई होप यू अंडरस्टैंड कि डेथ कॉम्पेंसेशन एंड हॉस्पिटलाइजेशन का रीइंबर्समेंट आर टू डिफरेंट थिंग्स. करेक्ट. तो एक्सपेंसेस वाला पॉइंट इज वेरी स्मॉल, दैट इज ओवर. डेथ वाला केसेस वी विल डिस्कस टुमारो. एंड गिफ्ट इतना हो चुका है कि टुमारो इट विल गेट ओवर, क्वेश्चंस विल गेट ओवर. मोस्टली वी विल बी स्टार्टिंग सेट ऑफ का चैप्टर आल्सो टुमारो इटसेल्फ. आई विल सी यू गाइस टुमारो. प्लीज थैंक यू वेरी मच. स्टॉप ओवर.